أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ولو أننا نزلنا إليهم الملائكة وكلمهم الموتى وحشرنا عليهم كل شيء قبلا ما كانوا ليؤمنوا إلا ما كانوا ليؤمنوا إلا أن يشاء الله ولكن أكثرهم يجهلون وكذلك جعلنا لكل نبي عدوا شياطين الإنس والجن يوحي بعضهم إلى بعض زخرف القول غرورا ولو شاء ربك ما فعلوه فذرهم وما يفترون ولتصغى إليه أفئدة الذين لا يؤمنون بالآخرة وليرضوه وليقترفوا ما هم مقترفون أفغير الله أبتغي حكما وهو الذي أنزل إليكم الكتاب مفصلا والذين آتيناهم الكتاب يعلمون أنه منزل من ربك بالحق فلا تكونن من الممترين وتمت كلمة ربك صدقا وعدلا لا مبدل لكلماته وهو السميع العليم وإن تطع أكثر من في الأرض يضلوك عن سبيل الله إن يتبعون إلا الظن وإن هم إلا يخرصون إن ربك هو أعلم من يضل عن سبيله وهو أعلم بالمهتدين فكلوا مما ذكر اسم الله عليه إن كنتم بآياته مؤمنين وما لكم ألا تأكلوا مما ذكر اسم الله عليه وقد فصل لكم ما حرم عليكم إلا ما اضطررتم إليه وإن كثيرا ليضلون بأهوائهم بغير علم إن ربك هو أعلم بالمعتدين وذروا ظاهر الإثم وباطنه
إن الذين يكسبون الإثم سيجزون بما كانوا يقترفون ولا تأكلوا مما لم يذكر اسم الله عليه وإنه لفسق وإن الشياطين ليوحون إلى أوليائهم ليجادلوكم وإن أطعتموهم إنكم لمشركون أَوَمَنْ كَانَ مَيْتًا فَأَحْيَيْنَاهُ وَجَعَلْنَا لَهُ نُورًا يَمْشِي بِهِ فِي النَّاسِ كَمَنْ مَثَلُهُ فِي الظُّلُمَاتِ لَيْسَ بِخَارِجٍ مِّنْهَا كذلك زين للكافرين ما كانوا يعملون وكذلك جعلنا في كل قرية أكابر مجرميها ليمكروا فيها وما يمكرون إلا بأنفسهم وما يشعرون وإذا جاءتهم آية قالوا لن نؤمن حتى نؤتى مثل ما أوتي رسل الله أعلم حيث يجعل رسالته سيصيب الذين أجرموا صغار عند الله وعذاب شديد بما كانوا يمكرون فمن يرد الله أن يهديه يشرح صدره للإسلام ومن يرد أن يضله يجعل صدره ضيقا حرجا كأنما يصعد في السماء كذلك يجعل الله الرجس على الذين لا يؤمنون وهذا صراط ربك مستقيما قد فصلنا الآيات لقوم يذكرون لهم دار السلام عند ربهم وهو وليهم بما كانوا يعملون ويوم يحشرهم جميعا يا معشر الجن قد استكثرتم من الإنس وقال أولياؤهم من الإنس ربنا استمتع بعضنا ببعض وبلغنا أجلنا الذي أجلت لنا قال النار مثواكم خالدين فيها إلا ما شاء الله ربك حكيم عليم وكذلك نولي بعض الظالمين بعضا بما كانوا يكسبون يا معشر الجن والإنس ألم يأتكم رسل منكم يقصون عليكم آياتي وينذرونكم لقاء يومكم هذا قالوا شهدنا على أنفسنا
وغرتهم الحياة الدنيا وشهدوا على أنفسهم أنهم كانوا كافرين ذلك أن لم يكن ربك مهلك القرى بظلم وأهلها غافلون ولكل درجات مما عملوا وما ربك بغافل عما يعملون وربك الغني ذو الرحمة إن يشأ يذهبكم ويستخلف من بعدكم ما يشاء كما أنشأكم من ذرية قوم آخرين إنما توعدون لآت وما أنتم بمعجزين قل يا قوم اعملوا على مكانتكم إني عامل فسوف تعلمون من تكون له عاقبة الدار إنه لا يفلح الظالمون وجعلوا لله مما ذرأ من الحرث والأنعام نصيبا فقالوا هذا لله بزعمهم وهذا لشركائنا فما كان لشركائهم فلا يصل إلى الله وما كان لله فهو يصل إلى شركائهم ساء ما يحكمون وكذلك زين لكثير من المشركين قتل أولادهم شركاؤهم ليردوهم وليلبسوا عليهم دينهم ولو شاء الله ما فعلوه فذرهم وما يفترون وقالوا هذه أنعام وحرث حجر لا يطعمها إلا من نشاء بزعمهم وأنعام حرمت ظهورها وأنعام لا يذكرون اسم الله عليها افتراء عليه سيجزيهم بما كانوا يفترون وقالوا ما في بطون هذه الأنعام خالصة لذكورنا ومحرم على أزواجنا وإن يكن ميتة فهم فيه شركاء سيجزيهم وصفهم إنه حكيم عليم قد خسر الذين قتلوا أولادهم سفها بغير علم وحرموا ما رزقهم الله افتراء على الله قد ضلوا وما كانوا مهتدين وهو الذي أنشأ جنات
جنات معروشات وغير معروشات والنخل والزرع مختلفا أكله والزيتون والرمان متشابها وغير متشابه كلوا من ثمره إذا أثمر وآتوا حقه يوم حصاده ولا تسرفوا إنه لا يحب المسرفين ومن الأنعام حمولة وفرشا كلوا مما رزقكم الله ولا تتبعوا خطوات الشيطان إنه لكم عدو مبين ثمانية أزواج من الضأن اثنين ومن المعز اثنين قل أذكرين حرم أم الأنثيين أم اشتملت عليه أرحام الأنثيين نبئوني بعلم إن كنتم صادقين ومن الإبل اثنين ومن البقر اثنين قل أذكرين حرم أم الأنثيين أم اشتملت عليه أرحام الأنثيين أم كنتم شهداء إذ وصاكم الله بهذا فمن أظلم ممن افترى على الله كذبا ليضل الناس بغير علم إن الله لا يهدي القوم الظالمين قل لا أجد فيما أوحي إلي محرما على طاعم يطعمه إلا أن يكون ميتة أو دما مسفوحا أو لحم خنزير فإنه رجس أو فسقا أهل لغير الله به فمن اضطر غير باغ ولا عاد فإن ربك غفور رحيم وعلى الذين هادوا حرمنا كل ذي ظفر ومن البقر والغنم حرمنا عليهم شحومهما إلا ما حملت ظهورهما أو الحوايا أو ما اختلط بعظم ذلك جزيناهم ببغيهم وإنا لصادقون فإن كذبوك فقل ربكم ذو رحمة واسعة ولا يرد بأسه عن القوم المجرمين سيقول الذين أشركوا لو شاء الله ما أشركنا ولا آباؤنا ولا حرمنا من شيء كذلك كذب الذين من قبلهم حتى ذاقوا بأسنا قل هل عندكم من علم فتخرجوه لنا
تتبعون إلا الظن وإن أنتم إلا تخرصون قل فلله الحجة البالغة فلو شاء لهداكم أجمعين قل هلم شهداءكم الذين يشهدون أن الله حرم هذا فإن شهدوا فلا تشهد معهم ولا تتبع أهواء الذين كذبوا بآياتنا والذين لا يؤمنون بالآخرة وهم بربهم يعدلون قل تعالوا أتل ما حرم ربكم عليكم ألا تشركوا به شيئا ألا تشركوا به شيئا وبالوالدين إحسانا ولا تقتلوا أولادكم من إملاق نحن نرزقكم وإياهم ولا تقربوا الفواحش ما ظهر منها وما بطن ولا تقتلوا النفس التي حرم الله إلا بالحق ذلكم وصاكم به لعلكم تعقلون ولا تقربوا مال اليتيم إلا بالتي هي أحسن حتى يبلغ أشده وأوفوا الكيل والميزان بالقسط لا نكلف نفسا إلا وسعها وإذا قلتم فاعدلوا ولو كان ذا قربى وبعهد الله أوفوا ذلكم وصاكم به لعلكم تذكرون وأن هذا صراطي مستقيما فاتبعوه ولا تتبعوا السبل فتفرق بكم عن سبيله ذلكم وصاكم به لعلكم تتقون ثم آتينا موسى الكتاب تماما على الذي أحسن وتفصيلا لكل شيء وهدى ورحمة لعلهم بلقاء ربهم وهذا كتاب أنزلناه مبارك فاتبعوه واتقوا لعلكم ترحمون أن تقولوا إنما أنزل الكتاب على طائفتين من قبلنا وإن كنا عن دراستهم لغافلين أو تقولوا لو أنا أنزل علينا الكتاب لكنا أهدى منهم فقد جاءكم بينة من ربكم وهدى ورحمة فمن أظلم ممن كذب بآيات الله وصدف عنها سنجزي الذين يصدفون عن آياتنا سوء العذاب بما كانوا يصدفون
هل ينظرون إلا أن تأتيهم الملائكة أو يأتي ربك أو يأتي بعض آيات ربك يوم يأتي بعض آيات ربك لا ينفع نفسا إيمانها لم تكن آمنت من قبل أو كسبت في إيمانها خيرا قل انتظروا إنا منتظرون إن الذين فرقوا دينهم وكانوا شيعا لست منهم في شيء إنما أمرهم إلى الله ثم ينبئهم بما كانوا يفعلون من جاء بالحسنة فله عشر أمثالها ومن جاء بالسيئة فلا يجزى إلا مثلها وهم لا يظلمون قل إنني هداني ربي إلى صراط مستقيم دينا قيما ملة إبراهيم حنيفا وما كان من المشركين قل إن صلاتي ونسكي ومحياي ومماتي لله رب العالمين لا شريك له وبذلك أمرت وأنا أول المسلمين قل أغير الله أبغي ربا وهو رب كل شيء ولا تكسب كل نفس إلا عليها ولا تزر وازرة وزر أخرى ثم إلى ربكم مرجعكم فينبئكم بما كنتم فيه تختلفون وهو الذي جعلكم خلائف الأرض ورفع بعضكم فوق بعض درجات ليبلوكم فيما آتاكم إن ربك سريع العقاب وإنه لغفور رحيم. بسم الله الرحمن الرحيم ألف لام ميم صاد كتاب أنزل إليك فلا يكن في صدرك حرج منه لتنذر به وذكرى للمؤمنين اتبعوا ما أنزل إليكم من ربكم ولا تتبعوا من دونه أولياء قليلا ما تذكرون وكم من قرية أهلكناها فجاءها بأسنا بياتا أو هم قائلون
فَمَا كَانَ دَعْوَاهُمْ إِذْ جَاءَهُمْ بَأْسُنَا إِلَّا أَنْ قَالُوا إِنَّا كُنَّا ظَالِمِينَ فَلَنَسْأَلَنَّ الَّذِينَ أُرْسِلَ إِلَيْهِمْ وَلَنَسْأَلَنَّ الْمُرْسَلِينَ فَلَنَقُصَّنَّ عَلَيْهِمْ بِعِلْمٍ وَمَا كُنَّا غَائِبِينَ وَالْوَزْنُ يَوْمَئِذٍ الْحَقُّ فَمَنْ ثَقُلَتْ مَوَازِينُهُ فَأُولَئِكَ هُمُ الْمُفْلِحُونَ وَمَنْ خَفَّتْ مَوَازِينُهُ فَأُولَئِكَ الَّذِينَ خَسِرُوا أَنفُسَهُمْ بِمَا كَانُوا بِآيَاتِنَا يَظْلِمُونَ وَلَقَدْ مَكَّنَّاكُمْ فِي الْأَرْضِ وَجَعَلْنَا لَكُمْ فِيهَا مَعَايِشَ قَلِيلًا مَا تَشْكُرُونَ وَلَقَدْ خَلَقْنَاكُمْ ثُمَّ صَوَّرْنَاكُمْ ثُمَّ قُلْنَا لِلْمَلَائِكَةِ اسْجُدُوا لِآدَمَ فَسَجَدُوا إِلَّا إِبْلِيسَ لَمْ يَكُنْ مِنَ السَّاجِدِينَ قَالَ مَا مَنَعَكَ أَلَّا تَسْجُدَ إِذْ أَمَرْتُكَ قَالَ أَنَا خَيْرٌ مِّنْهُ خَلَقْتَنِي مِنْ نَارٍ وَخَلَقْتَهُ مِنْ طِينٍ قال فاهبط منها فما يكون لك أن تتكبر فيها فاخرج إنك من الصاغرين قال أنظرني إلى يوم يبعثون قال إنك من المنظرين قال فبما أغويتني لأقعدن لهم صراطك المستقيم अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। क्या हाल चाल हैं सब बहनों के? अल्लाह ताला हम सब पे रहम फरमाए, अपना ख़ास फजल करम फरमाए और हमारी तमाम दुआओं को कबूल फरमाए। हम सब बीमारों को शिफाए कामल आजला दे दे और हमारे तमाम बेरोज़गारों को बेहतरीन रिज़्क़े हलाल अता फरमाए और हम सब हमारे जो फौज शुदगान हैं उन सब पर रहम फरमाए और उनकी कब्रों को अल्लाह ताला नूर से भर दे और जन्नत की क्यारियों में से क्यारी बना दे और अल्लाह रब्बुल आलमीन अपनी रहमत से हमें अपनी तैयारी की तौफीक दे दे जो अल्लाह से मुलाकात करनी है हमने इंशाल्लाह ताला। अच्छा जी, आज हमारा पारा नंबर 8 शुरू हो रहा है इंशाल्लाह ताला अज़ीज़। सूरह अनआम ही की आयत नंबर से शुरू करेंगे हम
111 से 110 नंबर आयत पे हमारा ख़त्म हुआ था, और 111 नंबर से हम आज शुरू करेंगे इंशाल्लाह। पारा नंबर 8 जो है इंशाल्लाह, सुभान अल्लाह व बिहमदिही, सुभान अल्लाह लज़ीम, सुभान अल्लाह व बिहमदिही, अदद खल्क़िही व रिज़ा नफ़्सिही व ज़ीनत अर्शिही व मिदाद कलिमात। अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद व अला आलि मुहम्मद कमा सल्लैता अला इब्राहिमा व अला आलि इब्राहिमा इन्नका हमीदुल मजीद। अल्लाहुम्मा बारिक अला मुहम्मद व अला आलि मुहम्मद कमा बारकता अला इब्राहिमा व अला आलि इब्राहिमा इन्नका हमीदुल मजीद। रब्बि इश्राहली सदरी व यस्सिरली अमरी व हलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हु क़ौली। रब्बि ज़िदनी इल्मा। पारा नंबर 8 से हम शुरू करें। औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। ولو أننا نزلنا إليهم الملائكة وكلمه الموتى وحشرنا عليهم كل شيء قبلا ما كانوا ليؤمنوا إلا أن يشاء الله ولكن أكثرهم يجهلون। ترجمہ شروع کرتے ہیں۔ اگر ہم فرشتے بھی इन पर नाजिल कर देते और मुर्दे इनसे बातें करते और दुनिया भर की चीज़ों को हम इनकी आंखों के सामने जमा कर देते, तब भी ये ईमान लाने वाले ना थे, इल्ला ये कि मशीयत अलाही यही हो कि ये ईमान लाएं। मगर अक्सर लोग नादानी की बातें करते हैं, और हमने तो इसी तरह हमेशा शैतान इंसानों और शैतान जिन्नों को हर नबी का दुश्मन बनाया है, जो एक दूसरे पर खुश आइन बातें धोखे और फरेब के तौर पर अलका करते रहे हैं। अगर तुम्हारे रब की मशीयत ये होती कि वह ऐसा ना करें तो वह कभी ना करते। बस तुम इन्हें उनके हाल पर छोड़ दो कि अपनी इफ्तरा पर दाजियां करते रहें। ये सब कुछ हम इन्हें इसीलिए करने दे रहे हैं कि जो लोग आखरत पर ईमान नहीं रखते उनके दिल इस खुशनुमा धोखे की तरफ मायल हों और वो इससे राज़ी हो जाएं और उन बुराइयों का इक्तसाब करें जिनका इक्तसाब वो करना चाहते हैं, यानी वो बुराइयाँ कमा लें या वो बुराइयाँ हासिल कर लें जो वो करना चाहते हैं। तफसीर देखते हैं। हम जान रहे हैं कि पिछली आयात में भी अल्लाह ताला ने उनके जो अहले मक्का थे उनके जो मुतालबात थे, बार बार नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से जो मुतालबात कर रहे थे, उनका जिक्र अल्लाह ने पहले भी फरमाया, और यहाँ भी अल्लाह ये फरमा रहे हैं कि चूँकि बार बार वो ये मुतालबे कर रहे हैं और वो हज़रत मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की अल्लाह उनकी तस्दीक कर रहे हैं, और फिर ये कि जो निशानियाँ वो तलब कर रहे हैं यानी मांग रहे हैं, और अगर हर चीज़ जमा होकर ग्रोह दर ग्रोह ये गवाही दे दे कि पैगंबरों का सिलसिला बरहक है, तो इन तमाम निशानियों और मुतालबों को पूरा कर देने के बावजूद ये लोग जो हैं ईमान लाने वाले नहीं हैं, मगर जिसको अल्लाह चाहे। ठीक है जी। और जहालत की बातें ही उनके और कबूल हक़ के दरमियान रुकावट बनती हैं। अगर जहालत का पर्दा उठ जाए तो शायद हक उनकी समझ में आ जाए और फिर अल्लाह की मशीयत से हक़ को अपना भी लें। ये वही बात है जो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को तसल्ली के लिए फरमाई गई है कि आपसे पहले जितने भी अंबिया गुजरे उनको जुटलाया गया, उन्हें ईज़ाएँ तकलीफ़ें दी गईं वगैरह वगैरह। मकसद यह है कि जिस तरह उन्होंने सब्र और हौसले से काम लिया, आप भी दुश्मनाने हक के मुकाबले में सब्र इस्तकामत का मुजाहरा करें। इसे ये भी मालूम हुआ कि शैतान के पैरोकार जिन्नों में से भी हैं और इंसानों में से भी, और ये वो हैं जो दोनों ग्रोहों में से सरकश, बागी और मुतकब्बिर किस्म के लोग हैं, यानी इंसानों और जिन्नों को गुमराह करने के लिए एक दूसरे को चालबाजी और हीले सिखाते हैं ताकि लोगों को धोखे और फरेब में मुबतला कर सकें। और ये बात भी मुशाहदे में आई है कि शैतानी कामों में लोग एक दूसरे के साथ खूब बढ़ चढ़ कर तआवुन करते हैं, जिसकी वजह से बुराई बहुत जल्दी फ़रोग पा जाती है यानी फैल जाती है। और यहाँ जो अल्लाह ने फरमाया कि अगर अल्लाह की मशीयत ना होती कि वह ऐसा करें तो वो कभी ऐसा नहीं कर सकते थे, इससे मुराद यह है कि इंसान के बारे में अल्लाह ताला का कानून ये नहीं है कि इसे मशीयत के तहत इस तरीके से हिदायत बख्शी जाए जिस तरह दरख्त में फल आते हैं या ख़ुद इंसान के सर पर बाल उगते हैं, बल्कि उसने इंसान को दुनिया में आजमाइश के लिए पैदा किया है और आजमाइश की गर्ज से ये बात खुद उसके इख्तियार पर छोड़ी गई है कि वो राय रास की तरफ जाना चाहता है या गुमराही की तरफ। और अगर वो खुद ही गुमराह होना चाहे तो अल्लाह अपनी मशीयत से जबरन यानी ज़बरदस्ती उसे हिदायत नहीं देता। फिर जब ये हाल है तो क्या मैं अल्लाह के सिवा कोई और फ़ैसला करने वाला तलाश करूँ, हालांकि उसने पूरी तफसील के साथ तुम्हारी तरफ किताब नाजिल कर दी है
और जिन लोगों को हमने तुमसे पहले किताब दी थी वो जानते हैं किताब तुम्हारे रब ही की तरफ से हक के साथ नाजिल हुई है, लिहाजा तुम शक करने वालों में शामिल ना हो। तुम्हारे रब की बात सच्चाई और इंसाफ के एतबार से कामिल है, कोई इसके फरामीन को तब्दील करने वाला नहीं है और वो सब कुछ सुनता और जानता है। खिताब नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ है और दरअसल उम्मत को तालीम दी जा रही है कि कुरान पाक अपने वाक़यात के लिहाज से, अपनी इतलाआत के लिहाज से, अपनी ख़बरों के लिहाज से बिल्कुल सच्चा है और इसमें जो अहकाम और मसाइल बयान फरमाए हैं अल्लाह ने वो भी हमारे लिए अदल पर मबनी है, यानी इसका हर अमर और नहीं अदल और इंसाफ पर मबनी है, क्योंकि उसने इन्हीं बातों का हुक्म दिया जिसमें इंसानों का फ़ायदा है और इन्हीं चीज़ों से रोका है जिनमें नुकसान और फसाद है। खुद इंसान अपनी नादानी या शैतानी अगवा की वजह से इस हकीकत को ना समझें तो फिर ये अलग बात है, और कोई भी ऐसा नहीं है जो अल्लाह के हुक्म में तब्दीली करे, क्योंकि इससे बढ़कर कोई ताकतवर नहीं है। ऐ नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, अगर तुम इन लोगों की अक्सरियत के कहने पर चलो जो ज़मीन में बसते हैं तो वो तुम्हें अल्लाह के रास्ते से भटका देंगे, वो तो महज गुमान पर चलते और क्या सराइयाँ करते हैं। दर हकीकत तुम्हारा रब ज़्यादा बेहतर जानता है कौन उसके रास्ते से हटा हुआ है और कौन सीधी राह पर है। फिर अगर तुम लोग अल्लाह की आयात पर ईमान रखते हो तो जिस जानवर पर अल्लाह का नाम लिया गया हो उसका गोश्त खाओ। आखिर क्या वजह है कि तुम वो चीज़ ना खाओ जिस पर अल्लाह का नाम लिया गया हो, हालांकि जिन चीज़ों का इस्तेमाल हालत इस्तरार के सिवा दूसरी तमाम हालतों में अल्लाह ने हराम कर दिया है उनकी तफसील हो तुम्हें बता चुका है। बकसरत लोगों का हाल यह है कि इल्म के बगैर महज अपनी ख्वाहिशात की बिना पर गुमराह कुन बातें करते हैं और इन हद से गुजरने वालों को तुम्हारा रब खूब जानता है। तुम खुले गुनाहों से भी बचो और छुपे गुनाहों से भी। जो लोग गुनाह का इक्तसाब करते हैं वो अपनी इस कमाई का बदला पाकर रहेंगे। यानी जिस जानवर पर शिकार करते वक्त या ज़िबा करते वक्त अल्लाह का नाम लिया जाए उसे खा लो, बशर्ते कि वो इन जानवरों में से हों जिनका खाना मुबाह है। यानी अमदन जिस जानवर पर अल्लाह का नाम ना लिया गया हो उसका खाना फिस्क और नाजायज़ है। शयातीन अपने साथियों के दिलों में शकुक व शुबहात और एतराज़ात इल्का करते हैं ताकि वो तुमसे झगड़ा करें, लेकिन अगर तुमने उनकी अतात कबूल कर ली तो यकीनन तुम मुशरिक हो। शैतान जो है वो अपने साथियों के ज़रिए से ये बात फैलाई उसने कि मुसलमान अल्लाह के ज़िबा किए जानवर को, तो यानी जो मर गया है उसको तो हराम कहते हैं और अपने हाथ से ज़िबा शुदा को हलाल करार देते हैं और ये दावा करते हैं कि हम अल्लाह को मानने वाले हैं। अल्लाह ताला ने फरमाया कि शैतान और उसके दोस्तों के वसवसों के पीछे मत लगो। क्या वो शख्स जो पहले मुर्दा था फिर हमने उसे ज़िंदगी बख्शी और उसको वो रोशनी अता की जिसके उजाले में वो लोगों के दरमियान ज़िंदगी की राह तय करता है, उस शख्स की तरह हो सकता है जो तारीकियों में पड़ा हुआ हो और किसी तरह उनसे ना निकलता हो। इस आयत में अल्लाह ताला ने काफिर को मुर्दा और मोमिन को ज़िंदा करार दिया है, इसलिए कि काफिर कुफ्र और ज़लालत की तारीकियों में भटकता फिरता है और इसे निकल ही नहीं पाता, जिसका नतीजा हलाकत और बर्बादी है, और मोमिन के दिल को अल्लाह ताला ईमान के ज़रिए से ज़िंदा फरमा देता है। काफिरों के लिए तो इसी तरह उनके आमाल खुशनुमा बना दिए गए हैं और इसी तरह हमने हर बस्ती में इसके बड़े बड़े मुजरिमों को लगा दिया है कि वो वहाँ अपने मकर व फरेब का जाल फैलाएँ। दरअसल वो अपने फ्रेब के जाल में आप फंसते हैं मगर इन्हें इसका शऊर नहीं है। जब इनके सामने कोई आयत आती है तो कहते हैं हम ना मानेंगे जब तक कि वो चीज़ खुद हमको ना दी जाए जो अल्लाह के रसूलों को दी गई है। अल्लाह ज़्यादा बेहतर जानता है कि अपनी पैगम्बरी का काम किससे ले और किस तरह ले। करीब है वो वक्त जब ये मुजरम अपनी मकारियों की पादाश में अल्लाह के यहाँ ज़िल्लत और सख्त अज़ाब से दो चार होंगे। यानी इनके पास भी फरिश्ते वही लेकर आएँ, उनके सरों पर भी नबूवत और रसालत का ताज रखा जाए। यानी ये फ़ैसला करना कि किसको नबी बनाया जाए ये तो अल्लाह का काम है, क्योंकि वही हर बात की हिकमत और मसलहत को जानता है और इसे ही मालूम है कि कौन इस मनसब का अहल है। यानी जिस तरह ज़ोर लगाकर आसमान पर चढ़ना मुमकिन नहीं, इसी तरह जिस शख्स के सीने को अल्लाह ने तंग कर दिया उसमें तौहीद और ईमान का दाखिला मुमकिन नहीं है, इल्ला ये कि अल्लाह ताला इसका सीना उसके लिए खोल दे। बस ये हकीकत है कि जिसे अल्लाह बख्शने का इरादा करता है उसका सीना इस्लाम के लिए खोल देता है और जिसे गुमराही में डालने का इरादा करता है उसके सीने को तंग कर देता है, और ऐसा भींचता है कि इस्लाम का तसव्वुर करते हुए उसे यूँ मालूम होने लगता है गोया उसकी रूह आसमान की तरफ प्रवास कर रही है।
इस तरह अल्लाह हक से फरार और नफ़रत की नापाकी उन लोगों पर मुसल्लत कर देते हैं जो ईमान नहीं लाते। हालांकि ये रास्ता तुम्हारे रब का सीधा रास्ता है और इसके निशानात उन लोगों के लिए वाज़े कर दिए गए हैं जो नसीहत कबूल करते हैं। उनके रब के पास उनके लिए सलामती का घर है और उनका सरपरस्त है उस सही तर्ज अमल की वजह से जो उन्होंने इख्तियार किया। जिस रोज़ अल्लाह इन सब लोगों को घेर कर जमा करेगा उस रोज़ वह जिनों से यानी शयातीन जिन से खिताब करके फरमाएगा कि ए ग्रोह जिन, तुमने तो नौ इंसानी पर खूब हाथ साफ किया। इंसानों में जो इनके रफ़ीक थे वो अर्ज़ करेंगे, परवरदिगार हम में से हर एक ने दूसरे को खूब इस्तेमाल किया और अब हम उस वक्त पर आ पहुँचे हैं जो तूने हमारे लिए मुकर्रर कर दिया था। अल्लाह फरमाएगा, अच्छा अब आग तुम्हारा ठिकाना है, इसमें तुम हमेशा रहोगे। इससे बचेंगे सिर्फ वही जिन्हें अल्लाह बचाना चाहेगा। बेशक तुम्हारा रब दाना और अलीम है। यानी इंसानों की बहुत बड़ी तादाद को तुमने गुमराह करके अपना पैरोकार बना लिया और जिन्हों का इंसानों से फ़ायदा उठाना, इनको अपना पैरोकार बनाकर इनसे फ़ायदे हासिल करना है और इंसानों का जिन्हों से फ़ायदा उठाना यह कि शैतानों ने गुनाहों को उनके लिए खूबसूरत बना दिया जिसे उन्होंने कबूल किया और गुनाहों की लज्जत में फंसे रहे। देखो इस तरह हम आखरत में जालमों को एक दूसरे का साथी बनाएंगे उस कमाई की वजह से जो वह दुनिया में एक दूसरे के साथ मिलकर करते थे। इस मौका पर अल्लाह इनसे ये भी पूछेगा कि ए ग्रोहे जिनो इंस, क्या तुम्हारे पास खुद तुम में से ऐसे रसूल नहीं आए थे जो तुमको मेरी आयात सुनाते और इस दिन के अंजाम से डराते थे? वो कहेंगे, हाँ हम अपने खिलाफ़ खुद गवाही देते हैं। आज दुनिया की ज़िंदगी ने इनको धोखे में डाल रखा है मगर उस वक्त वो खुद अपने खिलाफ़ गवाही देंगे कि वो काफिर थी। ये शहादत उनसे इसलिए ली जाएगी कि ये साबित हो जाए कि तुम्हारा रब बस्तियों को जुल्म के साथ तबाह करने वाला ना था जबकि उनके बाशिंदे हकीकत से नावाकिफ़ हों। यानी अल्लाह रब्बुल आलमीन जब तक रसूलों के ज़रिए से अपनी हुज्जत कायम नहीं कर देते, यानी सही और गलत नहीं बता देते, सच और झूठ नहीं बता देते और अच्छा और बुरा अंजाम नहीं बता देते, तब तक अल्लाह किसी को हलाक नहीं करते। हर शख्स का दर्जा उसके अमल के लिहाज से है और तुम्हारा रब लोगों के अमाल से बेखबर नहीं है। तुम्हारा रब बेनियाज है और मेहरबानी उसका शेवा है। अगर वो चाहे तो तुम लोगों को ले जाए और तुम्हारी जगह दूसरे लोगों को ले आए जिस तरह उसने तुम्हें कुछ और लोगों की नस्ल से उठाया है। तुमसे जिस चीज़ का वादा किया जा रहा है वो यकीनन आने वाली है और तुम अल्लाह को आजिज़ कर देने की ताकत नहीं रखते। ऐ नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, कह दो कि लोगों तुम अपनी जगह अमल करते रहो और मैं भी अपनी जगह अमल कर रहा हूँ। अनकरीब तुम्हें मालूम हो जाएगा कि अंजाम कार किसके हक में बेहतर होता है। बहरहाल यह हकीकत है कि जालिम कभी फलाह नहीं पा सकते। यानी अल्लाह ताला बेनियाज है अपनी मखलूक़ात से, उनका मोहताज है ना उनकी इबादतों का ज़रूरतमंद है। उनका ईमान उसके लिए नफ़ामंद है ना उनका कुफ्र उसके लिए नुकसानदेह। लेकिन इस शान गना के साथ वो अपनी महलूक के लिए रहीम भी है और उसकी बेनियाजी अपनी महलूक पर रहमत करने में रुकावट नहीं बनती है। यहाँ पे जो अल्लाह ने फरमाया कि बहरहाल हकीकत यह है कि जालिम कभी फलाह नहीं पा सकते, तो इसके लिए आता है कि थोड़े ही अरसे में अल्लाह ताला ने अपना ये वादा सच कर दिखाया था। 8 हिजरी में मक्का फतह हो गया और उसके फतह के बाद अरब कबाइल जौक दर जौक मुसलमान होना शुरू हो गया और पूरा जजीरा अरब मुसलमानों के जेर नगी आ गया और यह दायरा फिर फैलता और बढ़ता ही चला गया। इन लोगों ने अल्लाह के लिए खुद उसी की पैदा की हुई खेतियों और मवेशियों में से एक हिस्सा मुकर्रर किया है और कहते हैं ये अल्लाह के लिए है बजाम खुद और ये हमारे ठहराए शरीकों के लिए। फिर जो हिस्सा उनके ठहराए शरीकों के लिए है वो तो अल्लाह को नहीं पहुँचता मगर जो अल्लाह के लिए है वो उनके शरीकों को पहुँच जाता है। कैसे बुरे फैसले करते हैं ये लोग। इस आयत में मुशरिकीन के इस अकीदे और अमल का एक नमूना बताया जा रहा है जो उन्होंने अपने तौर पर घर लिया था। वो ज़मीनी पैदावार और माल मवेशियों में से कुछ हिस्सा अल्लाह के लिए और कुछ अपने बनाए हुए माबूदों के लिए मुकर्रर कर लेते। अल्लाह के हिस्से को मेहमानों फुकरा और सिला रहमी पर खर्च करते और बुतों के हिस्से को बुतों के मजावरीन और उनकी ज़रूरियात पर खर्च करते। फिर अगर बुतों के मुकर्रर हिस्से में तवक्को के मुताबिक पैदावार ना होती तो अल्लाह के हिस्से में से निकाल कर उसमें शामिल कर लेते और इसके बरक्स मामला होता तो बुतों के हिस्से में से ना निकालते और कहते कि अल्लाह तो गनी है। और इसी तरह बहुत से मुशरिकों के लिए उनके शरीकों ने अपनी औलाद के कत्ल को खुशनुमा बना दिया ताकि इनको हलाकत में मुबतला करें और इन पर इनके दीन को मुश्तबे बना दें, यानी इनको दीन के मुतालिक शक में डाल दें।
इस आयत में शरीक से मुराद वो इंसान है जिन्होंने कत्ल औलाद की रस्म ईजाद की थी, और वो शैतान है जिन्होंने इस जालिमाना रस्म को इन लोगों की निगाह में एक जायज़ और पसंदीदा काम बना दिया था। कत्ल औलाद की तीन सूरतें हैं। अहले अरब में जो रहले अरब में राइज थी, और कुरान में इन तीनों की तरफ इशारा किया गया है। लड़कियों का कत्ल इस ख्याल से कि कोई इनका दामाद ना बने, या कबायली लड़ाइयों में वो दुश्मन के हाथ ना पड़े, या किसी दूसरे सबब से वो इनके लिए सबब आर ना बने। बच्चों का कत्ल इस ख्याल से कि उनकी परवरिश का बार ना उठाया जाएगा, और ज़राए मुआश की कमी के सबब से वो नाकाबिले बर्दाश्त बोझ बन जाएंगे। और तीसरा जो कत्ल था औलाद का, वो किस शक्ल में था कि बच्चों को अपने माबूदों की खुशनुदी के लिए भेंट चढ़ा देना। अगर अल्लाह चाहता तो ये ऐसा ना करते, लिहाजा इन्हें छोड़ दो कि अपनी इफ्तरा परदाजियों में लगे रहें। कहते हैं ये जानवर और ये खेत महफूज हैं, इन्हें सिर्फ वही लोग खा सकते हैं जिन्हें हम खिलाना चाहें, हालांकि ये पाबंदी उनकी खुद साख्ता है। फिर कुछ जानवर हैं जिन पर सवारी और बारबरदारी हराम कर दी गई है, और कुछ जानवर हैं जिन पर ये अल्लाह का नाम नहीं लेते, और ये सब कुछ उन्होंने अल्लाह पर इफ्तरा किया है, यानी झूठ घड़ा है। अन करीब अल्लाह इन्हें इनके झूठों के ऊपर, यानी जो घड़ते हैं, वो अपनी तौर पे उनका बदला देगा। और कहते हैं कि जो कुछ इन जानवरों के पेट में है, ये हमारे मर्दों के लिए मखसूस है और हमारी औरतों पर हराम, लेकिन अगर वो मुर्दा हो तो दोनों इसके खाने में शरीक हो सकते हैं। ये बातें जो उन्होंने घड़ ली हैं, इनका बदला अल्लाह इन्हें देकर रहेगा। यकीनन वो हकीम है और सब बातों की से खबर है। यकीनन खसारे में पड़ गए वो लोग जिन्होंने अपनी औलाद को जहालत व नादानी की बिना पर कत्ल किया, और अल्लाह के दिए हुए रिस्क को अल्लाह पर इफ्तरा पर दाजी करके हराम ठहरा लिया, यानी झूठ घड़ कर हराम ठहरा लिया। यकीनन वो भटक गए और हरगिज़ और राय रास्त पाने वालों में से ना थे। उनके झूठे रस्म व रिवाज की एक और शक्ल ये थी कि जो जानवर वो अपने बुतों के नाम वक्फ करते, उनमें से बास के बारे में कहते कि इनका दूध और इनके पेट से पैदा होने वाला जिंदा बच्चा सिर्फ हमारे मर्दों के लिए हलाल है, औरतों के लिए हराम है। हाँ, अगर बच्चा मुर्दा पैदा होता तो फिर इसके खाने में मर्द औरत बराबर हैं। तो अल्लाह ताला फरमा रहे हैं कि ये गलत बयानी और ये झूठ बातें अल्लाह के साथ मंसूब करते हैं, इन पर अनकरीब अल्लाह ताला इन्हें सजा देगा। वो अपने फ़ैसलों में हकीम है और अपने बंदों के बारे में पूरी तरह इल्म रखने वाला है, और अपने इल्म व हिकमत के मुताबिक वो जजा और सज़ा का अहतमाम फरमाएगा। वो अल्लाह ही है जिसने तरह तरह के बाग और ताकिस्तान नखलस्तान पैदा किए, खेतियाँ उगाई जिनसे किस्म किस्म के माकूलात यानी खाने पीने की चीज़ें हासिल होती हैं, जैतून और अनार के दरख्त पैदा किए जिनके फल सूरत में मुशाबे और मज़े में मुख्तलिफ होते हैं। खाओ इनकी पैदावार जबकि ये फलें, और अल्लाह का हक अदा करो जब इनकी फसल काटो, और हद से ना गुजरो कि अल्लाह हद से गुजरने वालों को पसंद नहीं करता। यहाँ पे अल्लाह ने जो फरमाया मारूशात, उसका मादा अर्श है जिसके मानी बुलंद करने और उठाने के हैं, और मुराद ये है कि बाज़ दरख्तों की वो बेलें जो ऊंची लकड़ियाँ लगाकर या दीवारों के ऊपर चढ़ाई जाती हैं, जैसे अंगूर, और बाज़ तरकारियों की बेलें हैं। और गैर मारूशात वो दरख्त हैं जिनकी बेलें ऊपर नहीं चढ़ाई जाती बल्कि ज़मीन पर ही फैलती हैं, जैसे खरबूजा और तरबूज वगैरह की बेलें। और अल्लाह का हक देने से मुराद क्या है कि जब खेती से गला काट कर साफ कर लो और फल दरख्तों से तोड़ लो तो उसका हक अदा करो। इस हक से मुराद बाज़ उलमा के नज़दीक नफली सदका है, और बाज़ के नज़दीक सदका वाजिबा यानी उशर, जो अगर ज़मीन यानी दसवां हिस्सा फसल का होता है अगर ज़मीन बारानी हो, या निस्फ उशर यानी बीसवां हिस्सा अगर ज़मीन कुएं, ट्यूबवेल या नहरी पानी से सैराब की जाती हो। यानी सदका खैरात में भी हद से तजावुज़ ना करो, ऐसा ना हो कि कल को तुम ज़रूरतमंद हो जाओ। फिर वही है जिसने मवेशियों में से वो जानवर भी पैदा किए जिनसे सवारी और बारबरदारी का काम लिया जाता है, और वो भी जो खाने और बिछाने के काम आते हैं। खाओ उन चीज़ों में से जो अल्लाह ने तुम्हें बख्शी हैं, और शैतान की पैरवी ना करो कि वो तुम्हारा खुला दुश्मन है। बारबरदारी के काम आने वाले जानवरों से क्या मुराद है? किन्हीं ऊंट, बैल, गधा, खच्चर वगैरह जो बारबरदारी के काम आते हैं। और फिर आशा से मुराद ज़मीन से लगे हुए जानवर हैं, जैसे बकरी वगैरह जिसका दूध हम पीते हैं या गोश्त खाते हैं। ये आठ नर और मादा हैं, दो भेड़ की किस्म से और दो बकरी की किस्म से। ऐ नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, इनसे पूछो कि अल्लाह ने उनके नर हराम किए हैं या मादा, या वो बच्चे जो भेड़ों और बकरियों के पेट में हों। ठीक ठीक इल्म के साथ मुझे बताओ अगर तुम सच्चे हो,
और इसी तरह दो ऊँट की किस्म से हैं और दो गाय की किस्म से। पूछो इनके नर अल्लाह ने हराम किए हैं या मादा, या वो बच्चे जो ऊँटनी और गाय के पेट में हों। क्या तुम उस वक्त हाजिर थे जब अल्लाह ने इनके हराम होने का हुक्म तुम्हें दिया था? फिर उस शख्स से बढ़कर जालिम और कौन होगा जो अल्लाह की तरफ मंसूब करके झूठी बात कहे ताकि इल्म के बगैर लोगों की गलत रहनुमाई करे? यकीनन अल्लाह ऐसे जालिमों को राह रास्त नहीं दिखाता। मुशरिकीन ने जो बाज़ जानवरों को खुद ही अपने ऊपर हराम कर लिया था, उसी के हवाले से अल्लाह ताला पूछ रहा है कि अल्लाह ताला ने इन नरों को, इनके नर को हराम किया, इनकी मादा को, और या उस बच्चे को जो जो उनके पेट में है? मतलब यह है कि अल्लाह ने तो किसी को भी हराम नहीं किया है, और तुम्हारे पास हराम करार देने की कोई यकीनी दलील है तो पेश करो। ऐ नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, इनसे कहो कि जो वही मेरे पास आई है इसमें तो मैं कोई चीज़ ऐसी नहीं पाता जो किसी खाने वाले पर हराम हो, इल्ला ये कि वो मुर्दार हो, या बहाया हुआ खून हो, या सूअर का गोश्त हो कि वो नापाक है, या फिस्क हो कि अल्लाह के सिवा किसी और के नाम पर ज़िबा किया गया हो। यानी इसका मतलब ये है कि इनके सिवा खाने की कोई चीज़ शरीयत में हराम नहीं, बल्कि मतलब यानी इसका मतलब ये नहीं है कि इनके सिवा खाने की कोई चीज़ शरीयत में हराम नहीं है, बल्कि मतलब ये है कि हराम वो चीज़ें नहीं जो तुम लोगों ने हराम कर ली हैं, बल्कि हराम ये चीज़ें हैं जो अल्लाह ने यहाँ पे जिक्र फरमाई है। फिर जो शख्स मजबूरी की हालत में कोई चीज़ इनमें से खा ले बग़ैर इसके कि वो नाफरमानी का इरादा रखता हो और बग़ैर इसके कि वो हद ज़रूरत से तजावुज़ करे, तो यकीनन तुम्हारा रब दरगुजर से काम लेने वाला और रहम फरमाने वाला है। और जिन लोगों ने यहूदियत इख्तियार की उन पर हमने सब नाखून वाले जानवर हराम कर दिए थे, और गाय और बकरी की चर्बी भी बजुज़ उसके जो उनकी पीठ या उनकी आंतों से लगी हुई हो या हड्डी से लगी रह जाए, ये हमने उनकी सरकशी की सज़ा उन्हें दी थी। और ये जो कुछ हम कह रहे हैं बिल्कुल सच कह रहे हैं। अब अगर वो तुम्हें झुटलाएं तो उनसे कह दो कि तुम्हारे रब का दामन रहमत वसी है और मुजरिमों से उसके अज़ाब को फेरा नहीं जा सकता। यहाँ पे अल्लाह ताला फरमा रहे हैं कि यहूद अपने उन दावों में झूठे हैं कि ये चीज़ें हज़रत याकूब अलैहिस्सलाम ने अपने ऊपर हराम की थी, तो हम उनकी इतबा में यानी उनकी पैरवी में इनको हराम समझते थे। और इसलिए तकजीब उनके झुटलाने के बावजूद अजाब देने में अल्लाह ताला जो है वो जल्दी नहीं करते। यानी मुजरिमों को मोहलत देने का मतलब हमेशा के लिए अजाब इलाही से महफूज होना नहीं है, वो जब भी अजाब देने का फ़ैसला करेगा तो फिर इसे कोई टाल नहीं सकेगा। ये मुशरिक लोग तुम्हारी बातों के जवाब में ज़रूर कहेंगे कि अगर अल्लाह चाहता तो ना हम शिर्क करते और ना हमारे बाप दादा और ना हम किसी चीज़ को हराम ठहराते। ऐसी भी बातें बना बना कर इनसे पहले के लोगों ने भी हक़ को जुटलाया था, यहाँ तक कि आखिरकार हमारे अजाब का मज़ा उन्होंने चख लिया। इनसे कहो क्या तुम्हारे पास कोई इल्म है जिसे हमारे सामने पेश कर सको? तुम तो महज गुमान पर चल रहे हो और निरी क्या सराइयाँ करते हो। फिर कहो तुम्हारी इस हुज्जत के मुकाबले में हकीकत रस हुज्जत तो अल्लाह के पास है, बेशक अगर अल्लाह चाहता तो तुम सबको हिदायत दे देता। यानी तुम अपनी माजरत में ये हुज्जत जो पेश करते हो, अगर अल्लाह चाहता तो हम शिर्क ना करते, इससे पूरी बात अदा नहीं होती। पूरी बात कहना चाहते हो तो यूं कहो कि अगर अल्लाह चाहता तो हम सबको हिदायत दे देता। बाल्फाज दीगर दूसरे अल्फाज में तुम खुद अपने इंतखाब से राय रास्त इख्तियार करने पर तैयार नहीं हो, बल्कि ये चाहते हो कि अल्लाह ने जिस तरह फरिश्तों को पैदाइशी रास्त रो बनाया यानी सीधा रास्ते पर चलने वाला, तो इसी तरह तुम्हें भी बना देता। तो बेशक अगर अल्लाह की मशीयत इंसान के हक में ये होती तो वह ज़रूर ऐसा कर सकता था, लेकिन ये उसकी मशीयत नहीं है, लिहाजा जिस गुमराही को तुमने अपने लिए खुद पसंद किया अल्लाह भी तुम्हें इसी में पड़ा रहने देगा। इनसे कहो कि लाओ अपने वो गवाह जो इस बात की शहादत दें कि अल्लाह ही ने इन चीज़ों को हराम किया है। फिर अगर वो शहादत दे दें तो तुम उनके साथ शहादत ना देना, और हरगिज़ उन लोगों की ख्वाहिशात के पीछे ना चलना जिन्होंने हमारी आयात को झुठलाया है और जो आखरत के मुनकिर हैं और जो दूसरों को अपने रब का हमसर यानी रब के बराबर बनाते हैं। यानी आप इनसे कहें नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के, ये जो मुशरिकीन मक्का को जवाब दे रहे हैं अल्लाह, कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को बताएं कि वो जानवर जिनको मुशरिकीन हराम करार दिए हुए थे उनका जो मामला है वो झूठ है, और अल्लाह के साथ वो बिल्कुल झूठी बात मंसूब कर रहे हैं, किज़्ब है और इफ्तरा है, उनकी घड़ी हुई बातें हैं, उसमें से कुछ भी सच नहीं है।
ए नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, इनसे कहो कि आओ मैं तुम्हें सुनाऊँ तुम्हारे रब ने तुम पर क्या पाबंदियाँ आयद की हैं। ये कि उसके साथ किसी को शरीक ना करो और वालदैन के साथ नेक सलूक करो और अपनी औलाद को मुफलिसी के डर से कत्ल ना करो, हम तुम्हें भी रिस्क देते हैं और उनको भी देंगे, और बेशर्मी की बातों के करीब भी ना जाओ, हाँ वो खुली हो या छुपी, और किसी जान को जिसे अल्लाह ने मोहतरम ठहराया है हलाक ना करो मगर हक के साथ। ये बातें हैं जिनकी हिदायत उसने तुम्हें की है, शायद कि तुम समझ बूझ से काम लो। यानी तुम्हारे रब की तरफ से आयत की हुई पाबंदियाँ वो नहीं हैं जिनमें तुम गिरफ्तार हो, बल्कि असल पाबंदियाँ ये हैं। यानी अल्लाह ताला जो है वो हुक्म दे रहे हैं कि उसके साथ किसी चीज़ को तुम शरीक मत ठहराओ। शिर्क सबसे बड़ा गुनाह है जिसके लिए माफ़ी नहीं। मुशरिक पर जन्नत हराम और दोज़ख वाजिब है। अल्लाह ताला की तौहीद व अताअत के बाद यहाँ भी और कुरान के दूसरे मुकामात पर भी वालदैन के साथ उसने सलूक का हुक्म दिया गया, जिससे ये बात वाजे होती है कि अताअत रब के साथ वालदैन ने अताअत वालदैन की बड़ी अहमियत है। अगर किसी ने वालदैन की अताअत और उनसे हुस्ने सलूक के तकाजे पूरे नहीं किए तो वो अल्लाह ताला के रब होने के तकाजे भी पूरे करने में नाकाम रहेंगे। यानी औलाद को कत्ल करना जाहिलियत का फेल था, और यहाँ पे रब्बुल आलमीन ने जो मना फरमाया है वो फवाहिश का लफ्ज़ इस्तेमाल फरमाया अल्लाह ने, जिसका इतलाक़ जो है तमाम फेल उसमें शामिल हैं जिनकी बुराई बिल्कुल वाज़े क्लियर होती है। कुरान में जना, अमले कौम लूत, बरहंगी, झूठी तोहमत और बाप की मनकुआ से निकाह करने को फहश अफ़ाल में शुमार किया गया है। हदीस में चोरी और शराब नोशी और भीख मांगने को भी फवाहश कहा गया है। इसी तरह दूसरे शर्मनाक अफ़ाल भी फवाहिश में दाखिल हैं, और अल्लाह का इरशाद ये है कि इस किस्म के अफ़ाल ना एलानिया किए जाएँ और ना छुप कर। और यहाँ जो अल्लाह ने फरमाया कि किसी जान को हलाक ना करो मगर हक के साथ, तो उसके मतलब क्या कहते हैं मुफस्सरीन कि कसास के तौर पर ना सिर्फ जायज़ है बल्कि अगर मकतूल के वारिस माफ़ ना करें तो ये कत्ल नहायत ज़रूरी है, क्योंकि अल्लाह ने फरमा दिया सूरह बकरा में कि कसास में तुम्हारी ज़िंदगी है। ये बातें हैं जिनकी हिदायत उसने तुम्हें की है, शायद कि तुम समझ बूझ से काम लो, और यह कि माले यतीम के करीब ना जाओ मगर ऐसे तरीके से जो बेहतरीन हो, यहाँ तक वो अपने सने रुश्त को पहुँच जाए और नाप तोल में पूरा इंसाफ करो। हम हर शख्स पर जिम्मेदारी का उतना ही भार रखते हैं जितना उसके इम्कान में है, और जब बात कहो इंसाफ की कहो, खा मामला अपने रिश्तेदार ही का क्यों ना हो, और अल्लाह के अहद को पूरा करो। इन बातों की हिदायत अल्लाह ने तुम्हें की है, शायद कि तुम नसीहत कबूल करो। इनमें पहला हुक्म तो अल्लाह ने यह दिया कि यतीम की कफालत तुम्हारी जिम्मेदारी है, तो इसकी हर तरह की खैर खाई करना भी तुम्हारा फ़र्ज़ है। इसी खैर खाई का तकाजा है कि अगर उसके माल से यानी विरासत में से इसको जो हिस्सा मिला है, चाहे वो नकदी की सूरत में हो या ज़मीन और जायदाद की सूरत में, ताहम अभी वो इसकी हिफाजत करने की अहलियत नहीं रखता, उसके माल की उस वक्त तक पूरे खलूस से हिफाजत की जाए जब तक वो बलूगत और शऊर की उम्र को ना पहुँचे। ये ना हो कि कफालत के नाम पर उसकी उम्र शऊर से पहले ही उसके माल या जायदाद को ठिकाने लगा दिया जाए। दूसरा हुक्म अल्लाह रब्बुल आलमीन इसमें यह दिया कि नाप तोल में कमी ना करना, लेते वक्त तो पूरा नाप या तोल कर लेना मगर देते वक्त ऐसा ना करना कि बल्कि डंडी मार कर दूसरे को कम देना, और ये नहायत पस्त और अखलाक से गिरी बात है। कौम शुएब में यही अहलाकी बीमारी थी जिनकी तबाही के बहुत सारे असबाब में ये भी शामिल थी। फिर अल्लाह ने फरमाया अहद को पूरा करो, तो अल्लाह के अहद से मुराद वो अहद है जो इंसान और खुदा और इंसान के दरमियान फितरी तौर पर इस वक्त आप से आप बन जाता है जिस वक्त एक शख्स अल्लाह की ज़मीन पर एक इंसानी माशरे में पैदा होता है। नीज़ इसकी हिदायत ये है यानी अल्लाह ताला की कि यही मेरा सीधा रास्ता है, लिहाजा तुम इसी पर चलो और दूसरे रास्तों पर ना चलो कि उसके रास्ते से हटाकर तुम्हें परागंदा कर देंगे। यह है वो हिदायत जो तुम्हारे रब ने तुम्हें की है, शायद कि तुम काजनवी से बचो। सिरात मुस्तकीम को वाहिद के सीगे से बयान फरमाया क्योंकि अल्लाह की या कुरान की या रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की राह एक ही है, एक से ज़्यादा नहीं, इसलिए पैरवी सिर्फ एक राह की करनी है और किसी और की नहीं। उम्मत मुस्लिमा की इबादत और इज्तिमा की बुनियाद भी यही एक राह है, सिरात मुस्तकीम। फिर हमने मूसा अलैहिस्सलाम को किताब अता की थी
जो भलाई की रविश इख्तियार करने वाले इंसान पर नेमत की तकमील और हर ज़रूरी चीज़ की तफसील और सरासर हिदायत और रहमत थी, और इसलिए बनी इसराइल को दी गई थी कि शायद लोग अपने रब की मुलाकात पर ईमान लाएं। यानी इससे मुराद ये है कि लोग अपने आप को गैर जिम्मेदार समझना छोड़ दें और ये मान लें कि उन्हें अपने रब के सामने हाजिर होकर एक रोज़ अपने अमाल की जवाबदेही करनी है। आगे अल्लाह फरमा रहे हैं, और इसी तरह ये किताब हमने नाजिल की है, एक बरकत वाली किताब, बस तुम इसकी पैरवी करो और तकवा की रविश इख्तियार करो, बईद नहीं कि तुम पर रहम किया जाए। अब तुम ये नहीं कह सकते कि किताब तो हमसे पहले के दो ग्रोहों को दी गई थी और हमको कुछ खबर ना थी कि वो क्या पढ़ते पढ़ाते हैं, और अब तुम ये बहाना भी नहीं कर सकते कि अगर हम पर किताब नाजिल की गई होती तो हम इनसे ज़्यादा रास्त रो साबित होते। तुम्हारे पास तुम्हारे रब की तरफ से एक दलील रोशन और हिदायत और रहमत आ गई है, अब उससे बढ़कर जालिम कौन होगा जो अल्लाह की आयात को झुठलाए और उनसे मुंह मोड़े। जो लोग हमारी आयात से मुंह मोड़ते हैं उन्हें इस रूगर्दानी की पादाश में हम बदतरीन सज़ा देकर रहेंगे। क्या अब लोग इसके मुंतजर हैं कि इनके सामने फरिश्ते आ खड़े हों, या तुम्हारा रब खुद आ जाए, या तुम्हारे रब की बासरी निशानियां नमुदार हो जाएं? यानी अल्लाह ताला की किताब हिदायत यानी कुरान पाक और किताब हिदायत और रहमत के नज़ूल के बाद अब जो शख्स हिदायत इस्लाम का रास्ता इख्तियार करके रहमत इलाही का मुस्तहिक नहीं बनता बल्कि जुटलाता है और लापरवाही का रास्ता अपनाता है, तो इससे बढ़कर जालिम कौन है? और इसके साथ साथ एराज में दूसरों को के रास्ते को रोकना भी मुराद है। कुरान पाक के नज़ूल और नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की रसालत के ज़रिए से अल्लाह फरमा रहे हैं कि हमने हुज्जत कायम कर दी है, अब भी अगर ये अपनी गुमराही से बाज नहीं आते तो क्या ये इस बात के मुंतज़िर हैं कि इनके पास फरिश्ते आएँ यानी इनकी रूहें कब्ज़ करने के लिए, उस वक्त ये ईमान लाएंगे, या आपका रब इनके पास आए यानी क़यामत बरपा हो जाए और वो अल्लाह के रूबरू पेश किए जाएँ, उस वक्त ये ईमान लाएंगे? जिस रोज़ तुम्हारे रब की बाज मखसूस निशानियाँ नमदार हो जाएंगी, फिर किसी ऐसे शख्स को उसका ईमान कुछ फ़ायदा ना देगा जो पहले ईमान ना लाया हो, उसने या जिसने अपने ईमान में कोई भलाई ना कमाई हो। ऐ नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, इनसे कह दो कि अच्छा तुम इंतज़ार करो, हम भी इंतज़ार करते हैं। यानी ईमान ना लाने वालों और तौबा ना करने वालों को अल्लाह रब्बुल आलमीन वार्निंग दे रहे हैं कि ऐ नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, उसे कह दो कि अच्छा तुम इंतज़ार करो, हम भी इंतज़ार करते हैं। जिन लोगों ने अपने दीन को टुकड़े टुकड़े कर दिया और ग्रोह ग्रोह बन गए, यकीनन उनसे तुम्हारा कुछ वास्ता नहीं, उनका मामला तो अल्लाह के सपुर्द है, वही इनको बताएगा कि इन्होंने क्या कुछ किया है। जो अल्लाह के हजूर नेकी लेकर आएगा उसके लिए 10 गुना अजर है, और जो बदी लेकर आएगा उसको इतना ही बदला दिया जाएगा जितना उसने कसूर किया है, और किसी पर जुल्म ना किया जाएगा। इससे बाज़ लोग यहूद व नसारा मुराद लेते हैं जो मुख्तलिफ ग्रोहों में बटे हुए थे, बाज़ मुशरिकीन मुराद लेते हैं कि कुछ मुशरिक मलाइका की, कुछ सितारों की, कुछ मुख्तलिफ बुतों की इबादत करते थे, लेकिन ये आयत आम है, कुफार व मुशरिकीन समेत वो सब लोग इसमें दाखिल हैं जो अल्लाह के दीन को और रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के रास्ते को छोड़कर दूसरे दीन या दूसरे तरीके को इख्तियार करके अपने दरमियान में तफरीक पैदा करते हैं। आगे अल्लाह फरमा रहे हैं कि ये अल्लाह ताला के इस फजल एहसान का बयान है जो अहले ईमान के साथ वो करेगा, कि एक नेकी का बदला 10 नेकियों के बराबर अता फरमाएगा, ये कम अज़ कम अजर है, वरना कुरान और अहादीस दोनों से साबित है कि बाज़ नेकियों का अजर कई कई 100 गुना बल्कि 1000 गुना तक मिलेगा इंशाअल्लाह। ऐ नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, कहें मेरे रब ने बिलयकीन मुझे सीधा रास्ता दिखा दिया है, बिल्कुल ठीक दीन जिसमें कोई टेढ़ नहीं, इब्राहिम अलैहिस्सलाम का तरीका जिसे यकसू होकर उसने इख्तियार किया था और वो मुशरिकों में से ना था। कहो मेरी नमाज, मेरे तमाम रस्म अबूदियत, मेरा जीना और मेरा मरना सब कुछ अल्लाह रब्बल आलमीन के लिए है जिसका कोई शरीक नहीं, इसी का मुझे हुक्म दिया गया, और सबसे पहले सरे अतात झुकाने वाला मैं हूँ। यहाँ पे लफ्ज़ नुसुक इस्तेमाल हुआ है जिसके मानी कुर्बानी के भी हैं, और इसका इतलाक अमूमियत के साथ बंदगी और परस्तिश की तमाम दूसरी सूरतों पर भी होता है। तौहीद यानी अल्लाह रब्बुल आलमीन के वाहिद होने की यही दावत तमाम अंबिया ने दी, जिस तरह यहाँ
आखिरी पैगंबर हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ुबान मुबारक से कहलवाया गया कि मुझे इसी का हुक्म दिया गया है और मैं सबसे पहले मानने वालों में से हूँ। कहो, क्या मैं अल्लाह के सिवा कोई और रब तलाश करूँ? हालांकि वही हर चीज़ का रब है। हर शख्स जो कुछ कमाता है उसका जिम्मेदार वो खुद है। कोई बोझ उठाने वाला दूसरे का बोझ नहीं उठाता। फिर तुम सबको अपने रब की तरफ पलटना है। उस वक्त वो तुम्हारे इख्तलाफात की हकीकत तुम पर खोल देगा। वही है जिसने तुमको ज़मीन का खलीफा बनाया और तुम में से बाज़ को बाज़ के मुकाबले में ज़्यादा बुलंद दर्जे दिए, ताकि जो कुछ तुमको दिया है उसमें तुम्हारी आजमाइश करे। बेशक तुम्हारा रब सज़ा देने में भी बहुत तेज़ है और बहुत दरगुजर करने वाला और रहम फरमाने वाला भी है। यहाँ रब से मुराद वही इलाह मानना है जिसका इनकार मुशरिकीन करते रहे हैं और जो अल्लाह की रबूबियत का तकाजा है। लेकिन मुशरिकीन उसकी रबूबियत को तो मानते थे और इसमें किसी को शरीक नहीं गर्दानते थे, लेकिन उसकी अलूहियत में शरीक ठहराते थे। यानी अल्लाह ताला अदल व इंसाफ़ का पूरा एहतमाम फरमाएगा और जिसने अच्छा या बुरा जो कुछ किया होगा उसके मुताबिक जजा सजा देगा। नेकी पर अच्छी जजा और बदी पर सजा देगा और एक का बोझ दूसरे पर नहीं डालेगा। यानी अल्लाह रब्बुल आलमीन ने जिस किसी को जो कुछ दिया है, यानी फ़क्र है, गिना है, इल्म है, जहालत है, सेहत या बीमारी है, जिसको जो कुछ दिया है उसी में उसकी आजमाइश है। पारा नंबर 8 हमारा चल रहा है अल्हम्दुलिल्लाह, और अब हमारी सूरह शुरू हो रही है, सूरह आराफ। इसका नाम आराफ इसलिए रखा गया है कि इसकी आयात 46 और 47 में आराफ और सहाबे आराफ का जिक्र है। आराफ कहते हैं बुलंदियों को, और ज़माना नज़ूल इसका देखते हैं। और पहले हम देख लें कि सूरह आराफ जो है वो मक्की है, इसमें 206 आयात हैं और 24 रुकू हैं। और इसके मजामीन पर भी गौर करने से साफ साफ पता चलता है कि इसका ज़माना नज़ूल भी तकरीबन वही है जो सूरह अनआम का है, मगर इसमें अल्लाह ताला की वार्निंग्स जो हैं उनसे पता चल रहा है कि ये उसी दौर से मुतल्लिक है जब नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ऊपर जो था वो आप सल्लम के ज़रिए से अल्लाह ताला उनको वार्निंग्स दे रहे थे, डरा रहे थे, और दावत के साथ साथ उनको तंबीह कर रहे थे कि अब वो लोग बाज आ जाएं। ठीक है जी, इस सूरह की तकरीर का मरकज़ी मज़मून जो है वो दावत रसालत है, और जो मुखातिब हैं उनको अल्लाह ताला के भेजे हुए पैगंबर हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की पैरवी इख्तियार करने पर आमादा किया जा रहा है, और इसलिए इसमें डरावे का रंग जो है वो ज़्यादा नुमाया है। और इसमें तफहीमी अंदाज़ में कबूल रसालत की दावत देने के साथ इनको ये भी बताया जा रहा है कि जो रविश तुमने अपने पैगंबर के मुकाबले में इख्तियार कर रखी है, ऐसी रविश तुमसे पहले की कौमें अपने पैगंबरों के मुकाबले में इख्तियार करके बहुत बुरा अंजाम देख चुकी हैं। और इसी दौरान में, यानी इसी अल्लाह की आयात के नज़ूल के दौरान में ही जो तकरीर है वो उसका रुख जो है वो यहूदियों की तरफ भी फिर गया है। इसके साथ साथ दावत रसालत के इस पहलू को भी वाज़े कर दिया गया है कि पैगंबर पर दावत लाने के बाद उसके साथ मुनाफिकाना रविश इख्तियार करने और समाअत का मुआहदा कर लेने के बाद, अहद कर लेने के बाद इसे तोड़ देने और हक व बातिल की तमीज़ से वाकिफ़ हो जाने के बाद बातिल परस्ती में गरक रहने का अंजाम क्या है। सूरह के आखिर में नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और आपके सहाबा कराम को हिकमत तबलीग के मुतालिक चंद अहम हिदायत दी गई हैं, और खसूसियत के साथ इन्हें नसीहत की गई है कि मुखालिफीन की इश्तियाल अंगेजियों और चीरा दस्तियों के मुकाबले में सब्र ज़ब्त से काम लें और जज्बात के हिजान में मुबतला होकर कोई ऐसा इकदाम ना करें जो असल मकसद को नुकसान पहुँचाने वाला हो। तर्जमा शुरू करते हैं सूरह आराफ़ का। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्लाह के नाम से जो बेइंतहा मेहरबान और रहम फरमाने वाला है। अलिफ लाम मीम सौद, ये एक किताब है जो तुम्हारी तरफ नाजिल की गई है, पस है नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तुम्हारे दिल में इससे कोई झिझक ना हो। इसके उतारने की गर्ज़ ये है कि तुम इसके ज़रिए से मुनकरीन को डराओ और ईमान लाने वाले लोगों को नसीहत हो। यानी ये किताब है कुरान पाक जो आपके पास भेजी इसलिए गई है कि आप इसके ज़रिए से डराएँ, यानी इसके अबलाग इसे पहुँचा देने से आपका दिल तंग ना हो कि कहीं काफिर मुझे झुटला ना दें और मुझे ईज़ा ना पहुँचाएँ। इसलिए कि अल्लाह आपका हाफिज़ व नासिर है, या हरज शक के मानी में है, यानी इसके अल्लाह ताला की तरफ से नाजिल होने के बारे में आप अपने सीने में शक महसूस ना करें,
और असल मुखातिब जो है वो उम्मत है, कि उम्मत इसमें कोई शक ना करे। लोगों, जो कुछ तुम्हारे रब की तरफ से तुम पर नाजिल किया गया उसकी पैरवी करो, और अपने रब को छोड़कर दूसरे सरपरस्तों की पैरवी ना करो, मगर तुम नसीहत कम ही मानते हो। यानी ये कुरान पाक जो है अल्लाह की तरफ से नाजिल किया गया है, और नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि मैं कुरान और इसकी मिसल इसके साथ दिया गया हूँ। यानी इन दोनों का इत्तबा ज़रूरी है, इनके अलावा किसी का इत्तबा ज़रूरी नहीं, बल्कि इनका इनकार, इसके अलावा जो चीज़ें हैं उनका इनकार लाजमी है। अल्लाह को छोड़कर दूसरे सरपरस्तों की पैरवी ना करो, यानी अल्लाह को छोड़कर दूसरों की पैरवी करने से मना फरमाया अल्लाह ने, क्योंकि ज़माना जाहिलियत में सरदारों, नजूमियों और काहनों को की बातों को अहमियत दी जाती थी, हत्ता कि हलाल और हराम में भी उनकी सनत को तस्लीम किया जाता था। कितनी ही बस्तियां हैं जिन्हें हमने हलाक कर दिया, उन पर हमारा अजाब अचानक रात के वक्त टूट पड़ा, या दिन दहाड़े ऐसे वक्त आया जबकि वो आराम कर रहे थे, और जब हमारा अजाब उन पर आ गया तो उनकी ज़ुबान पर इसके सिवा कोई सदा ना थी कि वाकई हम जालिम थे। दोपहर के वक्त इस्तराहत, यानी थोड़े आराम करने को कैलूला कहा जाता है। मतलब यह है कि अल्लाह ताला का अजाब अचानक ऐसे वक्तों में आया जब वो आराम और राहत के लिए बेखबर बिस्तरों में आसूदा ख्वाब थे। लेकिन अजाब आ जाने के बाद ऐसे इतराफ़ का कोई फ़ायदा नहीं, जैसा कि सूरह मोमिन में अल्लाह रब्बुल आलमीन ने फरमाया कि जब इन्होंने हमारा अजाब देख लिया तो उस वक्त उनका ईमान लाना उनके लिए नफामंद नहीं हुआ। बस ये ज़रूर होकर रहना है कि हम उन लोगों से बाज़पुरस करें जिनकी तरफ हमने पैगम्बर भेजे हैं, और पैगम्बरों से भी पूछें कि इन्होंने पैगाम रसानी का फ़र्ज़ कहाँ तक अंजाम दिया और उन्हें इसका क्या जवाब मिला। फिर हम ख़ुद पूरे इल्म के साथ सारी सरगुज़श्त उनके आगे पेश कर देंगे, आखिर हम कहीं गायब तो नहीं थे, और वज़न उस रोज़ ऐन हक होगा। यानी उम्मतों से पूछा जाएगा कि तुम्हारे पास पैगम्बर आए थे, उन्होंने तुम्हें हमारा पैगाम दिया था, वहाँ वो जवाब देंगे कि हाँ या अल्लाह, तेरे पैगंबर तो यकीनन हमारे पास आए थे, लेकिन हमारी ही किस्मत ख़राब थी कि हमने इनकी परवाह नहीं की। और पैगंबरों से पूछा जाएगा कि तुमने हमारा पैगाम अपनी उम्मतों को पहुंचाया था, तो पैगंबर भी इसका जवाब देंगे, और उनसे ये भी पूछा जाएगा कि उम्मतों ने उसके मुकाबले में, यानी उसके जवाब में क्या रवैया अख्तियार किया। और चूँकि अल्लाह हर ज़ाहिर और पोशीदा बात का इल्म रखता है, इसलिए दोनों यानी उम्मतियों को भी और पैगंबरों के सामने भी सारी बातें अल्लाह बयान फरमा देंगे, और जो कुछ उन्होंने किया होगा उनके सामने रख देंगे। आगे आयात में अमाल के वज़न का मसला बयान किया गया जो क़यामत वाले दिन होगा, और इसे कुरान पाक में भी बहुत सारी जगह में और अहादीस में भी बयान किया गया, जिसका मतलब यह है कि तराजू में अमाल तो ले जाएंगे, जिनका नेकियों वाला पलड़ा भारी होगा वो कामयाब होगा, और जिसका बदियों वाला पलड़ा भारी होगा वो नाकाम होगा। जिनके पलड़े भारी होंगे वही फला पाने वाले होंगे, और जिनके पलड़े हल्के होंगे वही अपने आप को खसारे में मुतला करने वाले होंगे, क्योंकि वो हमारी आयात के साथ ज़ालिमाना बर्ताव करते रहे थे। हमने तुम्हें ज़मीन में इख्तियारात के साथ बसाया और तुम्हारे लिए यहाँ सामान ज़ीस्त फ्राहम किया, मगर तुम लोग कम ही शुक्रगुजार होते हो। हमने तुम्हारी तख्लीक की इब्तदा की, फिर तुम्हारी सूरत बनाई, फिर फरिश्तों से कहा कि आदम को सजदा करो, इस हुक्म पर सब ने सजदा किया मगर इबलीस सजदा करने वालों में शामिल ना हुआ। इसका ये मतलब नहीं है कि इबलीस फरिश्तों में से था, दरअसल जब ज़मीन का इंतज़ाम करने वाले फरिश्तों को आदम अलैहिस्सलाम के आगे सजदा करने का हुक्म दिया गया तो इसके मानी ये थे कि वह तमाम मखलूक भी आदम अलैहिस्सलाम की मती हो जाए जो फरिश्तों के ज़ेर इंतज़ाम थी। इस मखलूक में से सिर्फ इबलीस ने आगे बढ़कर यह ऐलान किया कि वह आदम अलैहिस्सलाम के आगे सरबसजूद ना होगा। पूछा, तुझे किसने किस चीज़ ने सजदा करने से रोका जबकि मैंने तुझको हुक्म दिया था? बोला, मैं इससे बेहतर हूँ, तूने मुझे आग से पैदा किया है और उसे मिट्टी से। फरमाया, अच्छा तू यहाँ से नीचे उतर, तुझे हक नहीं है कि यहाँ बढ़ाई का गुमान करे, निकल जा के दर हकीकत उन लोगों में से है जो खुद अपनी जिल्लत चाहते हैं। तफसीर इब्ने कसीर में है कि शैतान फरिश्तों में से नहीं था, बल्कि खुद कुरान पाक ने भी इस बात की वजाहत फरमाई है कि वह जिन्नात में से था, सूरह काफ में, लेकिन आसमान पर फरिश्तों के साथ रहने की वजह से इस सजदा हुक्म में शामिल था जो अल्लाह ने फरिश्तों को दिया था, इसलिए उससे बाज़पुरस भी हुई और उस पर अताब भी नाजिल हुआ। अगर वो इस हुक्म में शामिल ही ना होता तो इससे बाज़पुरस होती ना ही वो रांदा दरगाह होता, यानी अल्लाह ताला उसे अपने दरबार से निकालते। शैतान का ये उज़र
उजरे गुनाह बदतरस गुनाह है, यानी गुनाह का उजर जो बहाना है या वजह बताई जाती है दलील, वो गुनाह से भी बुरी है। कि उसका ये समझना कि मैं अफजल हूँ, इसलिए कि असल चीज़ तो अल्लाह का हुक्म है और अल्लाह के हुक्म के मुकाबले में कोई बेहतर या कमतर नहीं है। और उसने बेहतर होने की दलील क्या दी कि मैं आग से पैदा हुआ हूँ और ये मट्टी से, यानी आदम अलैहिस्सलाम, लेकिन उसने इस शर्फ और अजमत को नज़रअंदाज कर दिया जो हज़रत आदम अलैहिस्सलाम को हासिल हुआ कि अल्लाह ने उन्हें अपने हाथ से बनाया और अपनी तरफ से उसमें रूह फूंकी, और इस शर्फ के मुकाबले में दुनिया की कोई चीज़ नहीं आ सकती। शैतान बोला कि मुझे उस दिन तक मोहलत दे जब तक ये सब दोबारा उठाए जाएंगे। फरमाया, तुझे मोहलत है। बोला, अच्छा, तो जिस तरह तूने मुझे गुमराही में मुब्तला किया, मैं भी अब तेरी सीधी राह पर इन इंसानों की घात में लगा रहूँगा, आगे और पीछे, दाएं और बाएं, हर तरफ से उनको घेरूंगा और तू इनमें से अक्सर को शुक्रगुजार ना पाएगा। इन आयात की रोशनी में देखते हैं तो हमें समझ आती है कि सबसे पहली बात तो ये कि अल्लाह के हुक्म के मुकाबले में तकब्बुर करने वाला एहतराम व तअज़ीम का नहीं बल्कि ज़िल्लत व ख़्वारी का मुस्तहिक होता है। दूसरी बात यह कि अल्लाह ताला ने उसकी ख्वाहिश के मुताबिक, यानी इबलीस की ख्वाहिश के मुताबिक, उसे मोहलत अता फरमा दी जो अल्लाह की हिकमत, अल्लाह के इरादे और अल्लाह की मशीयत के मुताबिक थी, जिसका पूरा इल्म भी अल्लाह ही को है। ताहम एक हिकमत जो नज़र आती है उसके इस तरह एक हिकमत ये नज़र आती है कि इस तरह अपने बंदों की वो आजमाइश कर सकेगा कि कौन रहमान का बंदा बनता है और कौन शैतान का पुजारी। यानी गुमराह तो वो अल्लाह की मशीयत के तहत हुआ, लेकिन उसने भी, यानी इबलीस ने भी मुशरिकों की तरह इल्ज़ाम लगाया कि जिस तरह वो कहते थे मुशरिक कि अगर अल्लाह चाहता तो हम शिर्क ना करते। और इबलीस ने जो फिर जवाब में कहा कि हर खैर और शर के रास्ते पर मैं बैठूंगा, खैर से इनको रोकूंगा और शर को इनकी नज़रों में पसंदीदा बनाकर इनको इख्तियार करने की तरगीब दूंगा। और जहाँ यहाँ जो शैतान ने कहा बला ताजिदु अक्सर हम शाकिरीन के अल्लाह आप इनमें से अक्सर लोगों को जो है वो नाशुकरा पाएंगे, यानी अक्सर लोगों को मैं शिर्क में मुब्तला कर दूंगा, और शैतान ने वाकई ये अपना गुमान सच्चा कर दिखाया। फरमाया अल्लाह ताला ने, निकल जा यहाँ से जलील और ठुकराया हुआ, यकीन रख के उनमें से जो तेरी पैरवी करेंगे तुझ समेत इन सब से जहन्नम को भर दूंगा, और ए आदम अलैहिस्सलाम तू और तेरी बीवी दोनों इस जन्नत में रहो, जहाँ जिस चीज़ को तुम्हारा जी चाहे खाओ, मगर इस दरख्त के पास ना फटकना वरना जालमों में से हो जाओगे। यानी दरख्त क्या था क्या नहीं था इसकी बहस में बिल्कुल हमें नहीं पढ़ना चाहिए, बल्कि सिर्फ ये कि अल्लाह का हुक्म देखते हैं कि सिर्फ़ इस एक दरख्त को छोड़कर जहाँ से जितना चाहो खाओ, यानी एक दरख्त का फल खाने की पाबंदी जो थी अल्लाह की तरफ से वो आजमाइश के तौर पर आयद की गई। वसवसा लहुम शैतान, यानी शैतान ने उनके दिलों में वसवसा डाला, बहकाया। शैतान दिल में जो भी बुरी बातें डालता है उसे वसवसा कहा जाता है। तो शैतान ने उनको बहकाया ताकि उनकी शर्मगाहें जो एक दूसरे से छुपाई गई थी उनके सामने खोल दे। उसने उनसे कहा, तुम्हारे रब ने तुम्हें जो इस दरख्त से रोका है इसकी वजह इसके सिवा कुछ नहीं है कि कहीं तुम फरिश्ते ना बन जाओ या तुम्हें हमेशगी की ज़िंदगी हासिल ना हो जाए। और उसने कसम खाकर उनसे कहा कि मैं तुम्हारा सच्चा खैर ख्वाह हूँ। इस तरह धोखा देकर वो इन दोनों को रफ्ता रफ्ता अपने ढाब पर ले आया। आखिरकार जब उन्होंने इस तरह का मज़ा चखा तो इनके सतर एक दूसरे के सामने खुल गए और वह अपने जिस्मों को जन्नत के पत्तों से ढांकने लगे। तब उनके रब ने उन्हें पुकारा, क्या मैंने तुम्हें इस तरह से ना रोका था और ना कहा था कि शैतान तुम्हारा खुला दुश्मन है? मतलब ये कि शैतान का मकसद इस बहकावे से आदम और हव्वा को इस लिबास से जन्नत से महरूम करके उन्हें शर्मिंदा करना था जो उन्हें जन्नत में पहनने के लिए दिया गया था। और जन्नत की जो नेमतें और आसाइशें हज़रत आदम अलैहिस्सलाम और हव्वा को हासिल थीं, इसके हवाले से शैतान ने दोनों को बहलाया और ये झूठ बोला कि अल्लाह तुम्हें हमेशा जन्नत में रखना नहीं चाहता, इसीलिए इस तरह का फल खाने से मना फरमाया है, क्योंकि इसकी तासीर ही यह है कि जो इसे खा लेता है वो फरिश्ता बन जाता है या दायमी ज़िंदगी उसे हासिल हो जाती है। फिर कसम खाकर अपना खैर ख्वाह होना भी जाहिर किया, जिससे हज़रत आदम अलैहिस्सलाम और हव्वा मुतासिर हो गए, इसलिए कि अल्लाह वाले अल्लाह के नाम पर आसानी से धोखा खा जाते हैं। यानी ये इस नाफरमानी का असर ज़ाहिर हुआ जो आदम अलैहिस्सलाम और हव्वा से गैर शौरी और गैर इरादी तौर पर हुई, और फिर दोनों मारे शर्म के जन्नत के पत्ते जोड़ जोड़ कर अपनी शर्मगाह छुपाने लगे। इससे खबर अल्लाह ताला की तरफ से कोई लिबास मिला हुआ था जो अगरचे गैर मरई था लेकिन एक दूसरे के शर्मगाह के लिए सातिर, यानी पर्दापोश था। अब इस तंबीह के बावजूद
यानी अल्लाह ताला फरमा रहे हैं कि तुम शैतान के वसवसों का शिकार होगे। इसे मालूम हुआ कि शैतान के जाल बड़े हसीन और दिल फरेब होते हैं और जिनसे बचने के लिए बड़ी काविश, मेहनत और हर वक्त उससे चौकन्ना रहने की ज़रूरत होती है। आगे अल्लाह फरमाते हैं के दोनों बोल उठे, यानी हज़रत आदम अलैहिस्सलाम और हव्वा, ऐ रब, हमने अपने ऊपर सितम किया, अब अगर तूने हमसे दरगुजर ना फरमाया और रहम ना किया तो यकीनन हम बर्बाद हो जाएंगे। फरमाया अल्लाह ने, उतर जाओ, तुम एक दूसरे के दुश्मन हो और तुम्हारे लिए ख़ास मुद्दत तक ज़मीन ही में जाए करार और सामान ज़ीस्त है। तौबा इस्तग़फ़ार के ये वही कलमात हैं जो हज़रत आदम अलैहिस्सलाम ने अल्लाह तबारक व तआला से सीखे, और गोया शैतान ने अल्लाह की नाफरमानी का इरतकाब किया तो इसके बाद वो इस पर ना सिर्फ अड़ गया बल्कि इसके जो जवाज़ में मुख्तलिफ़ किस्म के दलाइल देने लगा। नतीजतन वो अल्लाह ताला ने उसे अपनी बारगाह से निकाल दिया और हमेशा के लिए उसे लानत ज़दा करार दे दिया। और हज़रत आदम अलैहिस्सलाम ने अपनी गलती पर नदामत और पशेमानी का इज़हार किया और अल्लाह की बारगाह में तौबा इस्तग़फ़ार का अहतमाम किया तो अल्लाह ताला की रहमतों मग़फ़रत के मुस्तहिक़ करार पाए। यूँ गोया दोनों रास्तों की निशानदेही होगी, शैतानी रास्ते की भी और अल्लाह वालों के रास्ते की भी। गुनाह करके इस पर इतराना, इसरार करना, इसको सही साबित करने के लिए दलायल के अंबार फ्राहम करना शैतानी रास्ता है, और गुनाह के बाद एहसास नदामत से मगलूब होकर अल्लाह की बारगाह में झुक जाना और तौबा इस्तग़फ़ार का एहतमाम करना बंदगान इलाही का रास्ता है। अल्लाहुम्मा जालना मिनहुम, आमीन। फिर अल्लाह ने फरमाया कि वहीं तुमको जीना और मरना है और उसी में से तुमको आखिरकार निकाला जाएगा। ऐ औलाद आदम, हमने तुम पर लिबास नाजिल किया है, अब अल्लाह रब्बुल आलमीन हमारे लिए लिबास की डेफिनेशन, लिबास के फवायद और ये सब अल्लाह बयान फरमा रहे हैं कि ऐ औलाद आदम, हमने तुम पर लिबास नाजिल किया है कि तुम्हारे जिस्म के काबिल शर्म हिस्सों को ढांके और तुम्हारे लिए जिस्म की हिफाजत और जीनत का ज़रिया भी हो, और बेहतरीन लिबास तकवा का लिबास है। ये अल्लाह की निशानियों में से एक निशानी है, शायद के लोग इसे सबक लें। यानी लिबास की पहली किस्म जो है वो ज़रूरियात से है, जैसे शर्मगाह की हिफाजत करना, शर्मगाह को ढांपना, और दूसरी जो है वो ये कि लिबास जो है वह हुस्न रहनाई के लिए पहना जाए। यानी अल्लाह ताला ने इन दोनों किस्मों के लिबास के लिए सामान और मवाद पैदा फरमा दिया। अब इस लिबास से मुराद कुछ मुफस्सरीन के नज़दीक वो लिबास है जो मुत्तकीन क़यामत वाले दिन पहनेंगे, बाज़ के नज़दीक ईमान, बाज़ के नज़दीक अमले सवाले, और बाज़ के नज़दीक खशियत इलाही यानी अल्लाह रब्बुल आलमीन का खौफ है। मफहूम सबका तकरीबन एक है कि ऐसा लिबास जिसे पहनकर इंसान तकब्बुर करने के बजाय अल्लाह से डरे और ईमान और अमले सवाले के तकाज़ों का एहतमाम करे। ऐ बनी आदम, ऐसा ना हो कि शैतान तुम्हें फिर उसी तरह फितने में मुबतला कर दे जिस तरह उसने तुम्हारे वालदैन को जन्नत से निकलवाया था और इनके लिबास इन पर से उतरवा दिए थे ताकि उनकी शर्मगाहें एक दूसरे के सामने खोले वो और उसके साथी तुम्हें ऐसी जगह से देखते हैं जहाँ से तुम इन्हें नहीं देख सकते। इन शयातीन को हमने उन लोगों का सरपरस्त बना दिया जो ईमान नहीं लाते। इसमें अहले ईमान को शैतान और उसके कबीले यानी उसके चेले जो हैं उनसे डराया गया है कि कहीं वो तुम्हारी गफलत और सुस्ती की वजह से फ़ायदा उठाएं और तुम्हें भी इसी तरह फितने और गुमराही में डाल दें जिस तरह तुम्हारे माँ बाप यानी हज़रत आदम अलैहिस्सलाम और हवा को उसने जन्नत से निकलवा दिया और लिबास जन्नत भी उतरवा दिया। खसूसन के वो जो शैतान हैं वो हमें नज़र भी नहीं आते, तो इससे बचने का अहतमाम और फ़िक्र भी ज़्यादा होनी चाहिए। आगे अल्लाह फरमाते हैं कि बेईमान किस्म के लोग ही इसके दोस्त और इसके ख़ास शिकार हैं, ताहम अहले ईमान पर भी वो डोरे डालता रहता है और कुछ और नहीं तो शिर्क हफ़ी यानी रियाकारी और शिर्क जली में ही इनको मुब्तला कर देता है और यूँ इनको भी ईमान के बाद ईमान सही की पूंजी से महरूम कर देता है। ये लोग जब कुछ शर्मनाक काम करते हैं तो कहते हैं कि हमने अपने बाप दादा को इसी तरीके पर पाया है और अल्लाह ही ने हमें ऐसा करने का हुक्म दिया। इनसे कहो, अल्लाह बेहयाई का हुक्म कभी नहीं दिया करता। क्या तुम अल्लाह का नाम लेकर वो बातें कहते हो जिनके मतलब तुम्हें इल्म नहीं है कि अल्लाह की तरफ से हैं? इस्लाम से कबल मुशरिकीन बैतुल्लाह का नंगा तवाफ़ करते थे और कहते थे कि हम इस हालत को इख्तियार करके तवाफ़ करते हैं जो इस वक्त थी जब हमारी माँ ने हमें जाना था। यानी दो उज़र उन्होंने पेश किया अपने इस शर्मनाक फेल के लिए, एक ये कि हमने अपने बाप दादा को इसी तरह ही करते पाया, दूसरा ये कि अल्लाह ने हमें इसका हुक्म दिया। अल्लाह ताला ने इसकी तरदीद फरमाई कि ये किस तरह हो सकता है कि अल्लाह ताला बेहयाई का हुक्म दे। यानी तुम अल्लाह के ज़िम्मे वो बात लगाते हो जो उसने नहीं कही। ऐ नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, इनसे कहो, मेरे रब ने तो रास्ती और इंसाफ का हुक्म दिया है और इसका हुक्म तो ये है कि हर इबादत में अपना रुख ठीक रखो और उसी को पुकारो अपने दीन को उसके लिए खालिस रख कर,
जिस तरह उसने तुम्हें अब पैदा किया है इसी तरह तुम फिर पैदा किए जाओगे। एक ग्रोह को तो उसने सीधा रास्ता दिखा दिया है मगर दूसरे ग्रोह पर गुमराही चस्पा होकर रह गई है क्योंकि उन्होंने अल्लाह की बजाय शयातीन को अपना सरपरस्त बना लिया है और वो समझ रहे हैं कि हम सीधी राह पर हैं। यहाँ इंसाफ से मुराद तो कुछ शुरमाए कराम के नज़दीक ला इलाहा इल्लल्लाहु यानी कलमाए तौहीद है। और फिर जो अल्लाह ने दूसरा हुक्म दिया कि सजदा के वक्त अपना रुख सीधा रखा करो, तो अपनी नमाज़ों में अपना रुख किबले की तरफ कर लो चाहे तुम किसी भी मस्जिद में हो। और इमाम इब्ने कसीर ने कहा है कि इससे मुराद इस्तकामत है यानी नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की इत्तबा, और अगले जुमले से इखलास लिल्लाह, और कहा है कि हर अमल की मकबूलियत के ज़रूरी है कि वह शरीयत के मुताबिक हो और दूसरे खालिस रज़ाए इलाही के लिए हो। ऐ बनी आदम, हर इबादत के मौक़े पर अपनी जीनत से आरास्ता रहो और खाओ पियो और हद से तजावुज़ ना करो, अल्लाह हद से बढ़ने वालों को पसंद नहीं करता। यहाँ जीनत से मुराद मुकम्मल लिबास है। अल्लाह की इबादत में खड़े होने के लिए सिर्फ इतना ही काफ़ी नहीं है कि आदमी महज अपना सतर छुपाए, बल्कि उसके साथ ये भी ज़रूरी है कि हस्ब इस्तेआत वो अपना लिबास पहने जिसमें सफ़र सतर पोशी भी हो और जीनत भी। आदमी किसी मुअज़्ज़ज़ शख्स से मिलने के लिए जिस तरह अच्छा लिबास पहनता है, इसी तरह अल्लाह की इबादत के लिए भी उसे अच्छा लिबास पहनना चाहिए। ए नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, इनसे कहो किसने अल्लाह की उस जीनत को हराम कर दिया जिसे अल्लाह ने अपने बंदों के लिए निकाला था, और किसने अल्लाह की बख्शी हुई पाक चीज़ें ममनू कर दीं। कहो ये सारी चीज़ें दुनिया की ज़िंदगी में भी ईमान लाने वालों के लिए हैं और क़्यामत के रोज़ तो खालिसतन उन्हीं के लिए होंगी। इस तरह हम अपनी बातें साफ साफ बयान करते हैं उन लोगों के लिए जो इल्म रखने वाले हैं। जीनत से मुराद यहाँ पे लिबास ही लिया गया है। ए नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, इनसे कहो कि मेरे रब ने जो चीज़ें हराम की हैं वो तो ये हैं, बेशर्मी के काम, हाथ खुले हों या छुपे, और गुनाह। ए नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, इनसे कहो किसने अल्लाह की जीनत को हराम कर दिया जिसे अल्लाह ने अपने बंदों के लिए निकाला था, और किसने खुदा की बख्शी पाक चीज़ें ममनू कर दीं। कहो ये सारी चीज़ें दुनिया की ज़िंदगी में भी ईमान लाने वालों के लिए हैं और क़्यामत के रोज़ तो खालिसतन उन्हीं के लिए होंगी। इस तरह हम अपनी बातें साफ साफ बयान करते हैं उन लोगों के लिए जो इल्म रखने वाले हैं। ए नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, से कहो कि मेरे रब ने जो चीज़ें हराम की है वो तो ये हैं, बेशर्मी के काम, हाँ खुले या छुपे, और गुनाह, और हक के ख़िलाफ़ ज्यादती। मुशरिकीन ने जिस तरह तवाफ़ के वक्त लिबास पहनने को नापसंदीदा करार दे रखा था, इसी तरह बाज़ हलाल चीज़ें भी बतौर तकर्रुब इलाही यानी अल्लाह के कुर्ब की अल्लाह के करीब होने के लिए अपने ऊपर हराम कर ली थी। और नीज़ बहुत सी हलाल चीज़ें अपने बुतों के नाम वक्फ कर देने की वजह से हराम मानते थे। अल्लाह ताला ने फरमाया लोगों की जीनत के लिए मसलन लिबास वगैरह और खाने पीने की उमदा चीज़ें बनाई हैं, इन्हें कौन हराम करने वाला है। मतलब ये कि लोगों के हराम कर लेने से अल्लाह की हलाल करदा चीज़ें हराम नहीं हो जाएंगी बल्कि वो हलाल ही रहेंगी। और क़्यामत वाले दिन ये नेमतें सिर्फ़ अहले ईमान के लिए होंगी, क्योंकि काफरों पर जिस तरह जन्नत हराम होगी इसी तरह जन्नत के खाने पीने की चीज़ें, उसके मशरूबात, उसके खाने, वो भी सब हराम होंगे। अच्छा, यहाँ पे जो आगे अल्लाह ने हुक्म दिया कि फ़हश बातों को जो एलानिया करते हैं, एलानिया फ़हश बातों से मुराद बास के नज़दीक तो उन बदकारी के अड्डों पे जाना है, बास के नज़दीक और पोशीदा से मुराद किसी छुपे हुए ताल्लुकात जो ख़वातीन से होते हैं, हसूसी ताल्लुक कायम कर लेते हैं लोग। बास के नज़दीक जो है वो ये है कि हर किस्म की ज़ाहरी बेहयाई इसमें शामिल है, जैसे फिल्में, ड्रामे वगैरह वगैरह, रक़्स व सुरूद की महफ़िलें, औरतों की बेपर्दगी और मर्दों से इनका बेबाकाना इख्तलात, और वो सारी रस्में और रवाज जिनमें बेहयाई खुलेआम की जाती है, ये सब फवाहिश में शामिल हैं। गुनाह से मुराद अल्लाह की नाफरमानी का काम है। और एक हदीस में नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया गुनाह वो है जो तेरे सीने में खटके और लोगों के इस पर मुत्तला होने को तो बुरा समझे। हक के ख़िलाफ़ ज्यादती से मुराद ये है कि अपनी हाथ से तजावुज़ करके ऐसी हदूद में कदम रखना जिनके अंदर दाखिल होने का आदमी को हक ही नहीं है। और यह कि अल्लाह के साथ तुम किसी ऐसे को शरीक करो जिसके लिए उसने कोई सनद नाजिल नहीं की, और यह कि अल्लाह के नाम पर कोई ऐसी बात कहो जिसके मुतलिक तुम्हें इल्म ना हो कि हकीकत में अल्लाह ने वो फरमाई है। हर कौम के लिए मोहलत की एक मुद्दत मुकर्रर है,
बहुत बड़ी आयत है अल्लाह रब्बुल आलमीन की, एक बहुत बड़ा कानून, एक कायदा, अल्लाह की सुन्नत मुबारक। मुअय्यन मियाद से मुराद, यानी मुकर्ररा मुद्दत से मुराद वो मोहलत अमल है जो अल्लाह तबारक व ताला हर ग्रोह को आज़माने के लिए अता फरमाते हैं कि वो इस मोहलत से फ़ायदा उठाकर अल्लाह को राज़ी करने की कोशिश करता है। ग्रोह अफराद का ग्रुप या उसकी बगावत और सरकशी में मज़ीद इजाफा होता है। ये मोहलत बाज़ दफ़ा उनकी पूरी ज़िंदगियों तक होती है, और यानी अल्लाह ताला दुनियावी ज़िंदगी में वो गिरफ्त नहीं फरमाता बल्कि सिर्फ आखरत में वो सज़ा देगा। और कुछ औक़ात में जिनको दुनिया में अल्लाह अज़ाब से दोचार करता है, इनका अल्लाह दुनिया में ही मुआवज़ा फरमा लेता है। फिर जब किसी कौम की मुद्दत आन पूरी होती है तो एक घड़ी भर की ताहीर व तकदीम भी नहीं होती, यानी ना तो एक घड़ी पहले आ सकती है वो कौम की मुद्दत पूरी होने का वक्त, ना घड़ी पहले आता है और ना ही एक घड़ी देर से आना है। और ये बात अल्लाह ने आगाज़ तहलीक ही में साफ़ फरमा दी थी कि ऐ बनी आदम, याद रखो अगर तुम्हारे पास खुद तुम ही में से ऐसे रसूल आएँ जो तुम्हें मेरी आयात सुना रहे हों, तो जो कोई नाफरमानी से बचेगा और अपने रवैया की इसलाह कर लेगा उसके लिए किसी खौफ और रंज का मौका नहीं है। अल्लाह रब्बुल आलमीन ने ये उन अहले ईमान का खूबसूरत अंजाम बयान फरमाया है जो तकवा और अमले सवाले से आरास्ता होंगे। कुरान पाक ने ईमान के साथ अक्सर औकात अमले सवाले का जिक्र ज़रूर किया है, जिससे पता चलता है कि अल्लाह के यहाँ इंदल्ला ईमान वही मोतबर है जिसके साथ अमले सवाले भी होगा। और जो लोग हमारी आयात को झुटलाएंगे और उनके मुकाबले में सरकशी बरतेंगे वही अहले दोज़ख़ होंगे जहाँ वो हमेशा रहेंगे। आखिर इससे बड़ा जालिम और कौन होगा जो बिल्कुल झूठी बातें घड़कर अल्लाह की तरफ मंसूब करे या अल्लाह की सच्ची आयात को झुटलाए। ऐसे लोग अपने नविश्ता तकदीर के मुताबिक अपना हिस्सा पाते रहेंगे यहाँ तक कि वो घड़ी आ जाए जब हमारे भेजे हुए फरिश्ते उनकी रूहें कब्ज़ करने के लिए पहुँचेंगे। इन आयात में अहले ईमान के बरअक्स उन लोगों का बुरा अंजाम बयान किया गया जो अल्लाह के अहकाम को झुटलाते हैं और उनके मुकाबले में तकब्बुर करते हैं। अहले ईमान और अहले कुफ्र दोनों का अंजाम बयान करने से मकसूद ये है कि लोग इस किरदार को अपनाएं जिसका अंजाम अच्छा है और उस किरदार से बचें जिसका अंजाम बुरा है। यहाँ जो अल्लाह ने फरमाया कि नुश्ता तकदीर के मुताबिक अपना हिस्सा पाते रहेंगे, यानी दुनिया में जितने दिन उनकी मोहलत के मुकर्रर हैं यहाँ रहेंगे और जिस किस्म की बज़ाहिर अच्छी या बुरी ज़िंदगी गुजारना उनके नसीब में है गुजार लेंगे। आगे अल्लाह फरमाते हैं कि फरिश्ते जब उनकी रूहें कब्ज़ करने के लिए पहुँचेंगे उस वक्त उनसे पूछेंगे कि बताओ अब कहाँ है तुम्हारे माबूद जिनको तुम अल्लाह की बजाय पुकारते थे। वो कहेंगे कि सब हमसे गुम हो गए, और वो ख़ुद अपने खिलाफ़ गवाही देंगे कि हम वाकई मुनकर हक थे। अल्लाह फरमाएगा जाओ तुम भी इसी तरह जहन्नुम में चले जाओ जिसमें तुमसे पहले गुजरे ग्रोह जिन्नो इंस जा चुके हैं। हर ग्रोह जब जहन्नुम में दाखिल होगा तो अपने पेशरों ग्रोह पर लानत करता हुआ दाखिल होगा, हत्ता के जब सब वहाँ जमा हो जाएंगे तो हर बाद वाला ग्रोह पहले ग्रोह के हक़ में कहेगा ए रब ये लोग थे जिन्होंने हमको गुमराह किया लिहाजा इन्हें आग का दोहरा अजाब दे। जवाब में इरशाद होगा हर रे के लिए दोहरा अजाब ही है मगर तुम जानते नहीं हो। और पहला ग्रोह दूसरे ग्रोह से कहेगा कि हम काबिले इल्ज़ाम थे तो तुम्ही को हम पर कौन सी फजीलत हासिल थी, अब अपनी कमाई के नतीजे में अजाब का मज़ा चखो। यानी लोगों का हर ग्रोह दूसरे ग्रोह को ग्रोह पर लानत करता हुआ दाखिल होगा, और ये कि जब एक दूसरे को मिलेंगे और वहाँ इकट्ठे होंगे, और फिर ये कि इससे मुराद बाद में दाखिल होने वाले हैं और ऊला से मुराद पहले दाखिल होने वाले हैं यानी लीडर और सरदार वगैरह, और उखरा से मुराद जो हैं वो पैरोकार हैं, यानी उनका जुर्म चूँकि ज़्यादा शदीद है कि ख़ुद भी राय हक़ से दूर रहे और दूसरों को भी कोशिश करके इसे दूर रखा, इसलिए ये अपने इत्तबा से पहले जहन्नुम में जाएंगे। और फिर एक दूसरे मुकाम पर यानी सूरह अहज़ाब में अल्लाह ताला ने फरमाया कि जहन्नुमी कहेंगे ए हमारे रब हम तो अपने सरदारों और बड़ों के पीछे लगे रहे, बस उन्होंने हमें सीधे रास्ते से गुमराह किया, या अल्लाह इनको दुगना अजाब दे और इनको बड़ी लानत कर। यानी अब एक दूसरे को ताने देने कोसने और एक दूसरे पर इल्ज़ाम धरने से कोई फ़ायदा नहीं, तुम सभी अपनी अपनी जगह बड़े मुजरम हो और तुम सभी दुगने अजाब के मुस्तहिक हो। यानी एक अजाब खुद अपनी गुमराही इख्तियार करने का, दूसरा अजाब दूसरों को गुमराह करने का, एक सज़ा अपने जरायम की और दूसरी सज़ा दूसरों के जरायम में
पेशगी की मीरास छोड़ आने की, यानी ऐसे ऐसी रस्म व रवाज, ऐसे गुनाह, ऐसे गलत काम हम छोड़ आए जिन पर पिछले वाले चले, और फिर उनको अल्लाह ताला करने वालों को पहले वाले जो जिसने पहले अमल किया गलत उसको भी उसकी सज़ा देंगे। यकीन जानो जिन लोगों ने हमारी आयात को झुठलाया और उनके मुकाबले में सरकशी किया, उनके लिए आसमान के दरवाजे हरगिज़ ना खोले जाएंगे, उनका जन्नत में जाना इतना ही नामुमकिन है जितना सुई के नाके से ऊँट का गुजरना। मुजरमों को हमारे यहाँ ऐसा ही बदला मिला करता है। यानी यहाँ पे अल्लाह फरमा रहे हैं कि उनके आमाल या रूहें या दुआ के लिए आसमान के दरवाजे नहीं खोले जाते, यानी आमाल और दुआ कबूल नहीं होती और रूहें वापस ज़मीन में लौटा दी जाती हैं। यहाँ जो अल्लाह रब्बुल आलमीन ने बहुत ही सख्त मिसाल दी है कि मुजरिमों का जन्नत में जाना इतना ही नामुमकिन है जितना सुई के नाके से ऊँट का गुजरना। यानी जिस तरह ऊँट का सुई के नाके, यानी सुई के छोटा सा जो सुराख होता है जिसमें धागा डाला जाता है, उसके नाके से गुजरना मुमकिन नहीं, इसी तरह अहले कुफर का जन्नत में दाखिला मुमकिन नहीं। ऊँट की मिसाल बयान फरमाई इसलिए कि ऊँट अरबों में मुतारिफ था और जिस्मानी एतबार से एक बड़ा जानवर था, और सुई का नाका यानी सुराख अपने बारीक और तंग होने के अतबार से बेमिसाल है। इनके लिए तो जहन्नुम का बिछौना होगा और जहन्नुमी का ओढ़ना। यह है वो जज़ा जो हम जालिमों को दिया करते हैं, बखिलाफ़ इसके जिन लोगों ने हमारी आयात को मान लिया है और अच्छे काम किए हैं, और इस बाब में हम हर एक को उसकी सतात के मुताबिक ही ज़िम्मेदार ठहराते हैं। वो अहले जन्नत हैं जहाँ वो हमेशा रहेंगे। उनके दिलों में एक दूसरे के ख़िलाफ़ जो कुदूरत होगी उसे हम निकाल देंगे। इनके नीचे नहरें बहती होंगी और वो कहेंगे कि तारीफ़ अल्लाह रब्बुल आलमीन के लिए है जिसने हमें ये रास्ता दिखाया, हम खुद राह ना पा सकते थे अगर अल्लाह हमारी रहनुमाई ना करता। हमारे रब के भेजे हुए रसूल वाकई हक ही लेकर आए थे। उस वक्त निदा आएगी कि जन्नत जिसके तुम वारिस बनाए गए हो तुम्हें इन अमाल के बदले में मिली है जो तुम करते रहे थे। गिल उस कीने और बूस को कहा जाता है जो सीनों में छुपा हुआ होता है। अल्लाह ताला अहले जन्नत पर यह इनाम भी फरमाएगा कि इनके सीनों में एक दूसरे के ख़िलाफ़ बुग्ज़ और अदावत के जो जज्बात होंगे वो दूर कर देगा। फिर इनके दिल एक दूसरे के बारे में आईने की तरह साफ़ हो जाएंगे, यानी किसी के बारे में दिल में कोई कुदूरत और अदावत नहीं रहेगी इंशाअल्लाह। फिर ये जन्नत के लोग दोज़ख़ वालों से पुकार कर कहेंगे, हमने उन सारे वादों को ठीक पाया जो हमारे रब ने हमसे किए थे, क्या तुमने भी इन वादों को ठीक पाया जो तुम्हारे रब ने किए थे? वो जवाब देंगे हाँ। तब एक पुकारने वाला उनके दरमियान पुकारेगा कि अल्लाह की लानत उन जालिमों पर जो अल्लाह के रास्ते से लोगों को रोकते और उसे टेढ़ा करना चाहते थे और आखरत के मुनकर थे। इन दोनों ग्रोहों के दरमियान एक ओट हायल होगी जिसकी बुलंदियों यानी आराफ पर कुछ और लोग होंगे। ये आराफ का जो यहाँ पे जिक्र आया ये सूरा का नाम है। हर एक को उसके क्याफा से पहचानेंगे और जन्नत वालों से पुकार कर कहेंगे कि सलामती हो तुम पर, ये लोग जन्नत में दाखिल तो नहीं हुए मगर उसके उम्मीदवार होंगे। इन दोनों के दरमियान से मुराद जन्नत दोज़ख़ के दरमियान या काफ़िरों मोमिनों के दरमियान है। और यहाँ पे जो दीवार खड़ी कर दी जाएगी जिसमें एक दरवाज़ा होगा, यही आराफ की दीवार है। ये जो हिजाब यानी आर्ट मुराद है वो फसील भी हो सकती है और दीवार भी से मुराद हो सकती है। ये कौन लोग होंगे? इनको इनकी तायुन में यानी मुअय्यन नहीं कर सके, लेकिन मुफस्सरीन के दरमियान इख्तलाफ है। कुछ मुफस्सरीन के नज़दीक ये वो लोग होंगे जिनकी नेकियाँ बुराइयाँ बराबर होंगी, उनकी नेकियाँ जहन्नुम में जाने से और बुराइयाँ जन्नत में जाने से माने होंगी, और यूँ अल्लाह ताला की तरफ से कतई फ़ैसला होने तक वो दरमियान में मुअल्लक रहेंगे। और जब उनकी निगाहें दोज़ख़ वालों की तरफ फिरेंगी तो कहेंगे ऐ रब हमें इन ज़ालिम लोगों में शामिल ना कीजिए। फिर ये आराफ के लोग दोज़ख़ की चंद बड़ी बड़ी शख्सियतों को उनकी अलामतों से पहचान कर पुकारेंगे कि देख लिया तुमने, आज ना तुम्हारे जत्थे तुम्हारे किसी काम आए और ना वो साजो सामान जिसको तुम बड़ी चीज़ समझते थे। और क्या ये अहले जन्नत वही लोग नहीं हैं जिनके मुतलिक तुम कस्में खा खा कर कहते थे कि इनको तो अल्लाह अपनी रहमत में से कुछ ना देगा? आज उन्हीं से कहा गया कि दाखिल हो जाओ जन्नत में, तुम्हारे लिए ना खौफ है ना रंज। ये अहले दोज़ख़ होंगे जिनको असहाबुल आराफ इनकी अलामतों से पहचान लेंगे और अपने जत्थे और दूसरी चीज़ों पर जो घुमंड करते थे इसके हवाले से इन्हें याद दिलाएंगे कि ये चीज़ें तुम्हारे कुछ काम ना आई। इससे मुराद वो अहले ईमान हैं जो दुनिया में गरीब व मिस्कीन और मुफलिस व नादार किस्म के थे, जिनका मजाक मुतकबरीन उड़ाया करते थे और कहा करते थे कि अगर ये अल्लाह के महबूब होते तो इनका दुनिया में ये हाल होता,
फिर मज़ीद जसारत करते दावा करते कि क़यामत वाले दिन भी हम भी कि क़यामत वाले दिन भी अल्लाह की रहमत हम पर होगी जिस तरह दुनिया में हो रही है, ना कि उन पर जिस तरह पहले गुजर चुका है कि खाने पीने की नेमतें क़यामत वाले दिन सिर्फ़ अहले ईमान के लिए होंगी। उसी का दोबारा से जिक्र आया है, और दोजख के लोग जन्नत वालों को पुकारेंगे कि कुछ थोड़ा सा पानी हम पर डाल दो, या जो रिस्क अल्लाह ने तुम्हें दिया इसी में से कुछ फेंक दो। वो जवाब देंगे कि अल्लाह ने ये दोनों चीज़ें उन मुनकरीन हक पर हराम कर दी हैं जिन्होंने अपने दीन को खेल और तफरी बना लिया था और जिन्हें दुनिया की ज़िंदगी ने फरेब में मुबतला कर रखा था। अल्लाह फरमाता है, आज हम भी इन्हें इसी तरह बुला देंगे जिस तरह वो इस दिन की मुलाकात को भूले रहे और हमारी आयतों का इनकार करते रहे। हदीस में आता है कि क़यामत वाले दिन अल्लाह ताला इस किस्म के बंदे से कहेगा, क्या मैंने तुझे बीवी बच्चे नहीं दिए थे? तुझे इज्जत और इकराम से नहीं नवाजा था? क्या ऊँट और घोड़े तेरे ताबे नहीं कर दिए थे? और क्या तू सरदारी करते हुए लोगों से चुंगी वसूल नहीं करता था? वो कहेगा, क्यों नहीं या अल्लाह, ये सब बातें सही हैं। अल्लाह ताला से पूछेगा, क्या तू मेरी मुलाकात का यकीन रखता था? वो कहेगा, नहीं। अल्लाह ताला फरमाएगा, बस जिस तरह तू मुझे भूला रहा, आज मैं तुझे भूल जाता हूँ। सही मुस्लिम में ये रवायत आई है। कुरान करीम की इस आयत से ये भी मालूम होता है कि दीन को लहू व लाभ यानी बेकार के कामों में सर्फ करने वाले वही होते हैं जो दुनिया के फरेब में मुबतला होते हैं। ऐसे लोगों के दिलों से चूँकि आखरत की फ़िक्र और अल्लाह का खौफ निकल जाता है, इसलिए वो दीन में भी अपनी तरफ से जो चाहते हैं इजाफा कर लेते हैं और दीन के जिस हिस्से को चाहते हैं अमलन कालअदम कर देते हैं या इन्हें खेल कूद का रंग दे लेते हैं। इसलिए दीन में अपनी तरफ से बिदात का इजाफा करके इन्हीं को असल अहमियत देना बहुत बड़ा जुर्म है, क्योंकि इससे दीन खेल कूद बनकर रह जाता है और अहकाम व फ़राइज़ पर अमल की अहमियत ख़त्म हो जाती है। हम इन लोगों के पास एक ऐसी किताब ले आए हैं जिसको हमने इल्म की बिना पर मुफस्सल बनाया है और जो ईमान लाने वालों के लिए हिदायत और रहमत है। अब क्या ये लोग इसके सिवा किसी और बात के मुंतजर हैं कि वो अंजाम सामने आ जाए जिसकी ये किताब खबर दे रही है? जिस रोज़ वो अंजाम सामने आ गया तो वही लोग जिन्होंने पहले इसे नज़रअंदाज कर दिया था कहेंगे कि वाकई हमारे रब के रसूल हक लेकर आए थे, फिर क्या अब हमें कुछ सिफारशी मिलेंगे जो हमारे हक में सिफारिश करें, या हमें दोबारा वापस ही भेज दिया जाए ताकि जो कुछ हम पहले करते थे इसके बजाय अब दूसरे तरीके पर काम करके दिखाएं? उन्होंने अपने आप को खसारे में डाल दिया और वो सारे झूठ जो उन्होंने तसनीफ़ कर रखे थे आज इनसे गुम हो गए। जहन्नमियों के ज़िमन में फरमा रहे हैं कि हमने तो अपने इल्म कामिल के मुताबिक ऐसी किताब भेज दी थी जिसमें हर चीज़ को खोल खोल कर बयान कर दिया था, इन लोगों ने इसे फ़ायदा नहीं उठाया, तो इनकी बदकिस्मती, वरना जो लोग इस किताब पर ईमान ले आए वो हिदायत और रहमत इलाही से फैज़ याब हुए। फिर अल्लाह फरमाते हैं कि किसी चीज़ की हकीकत और अंजाम जो है तावील का मतलब यानी किताब इलाही के ज़रिए से वादे वईद और जन्नत दोज़ख़ वगैरह का बयान तो कर दिया गया था, लेकिन ये इस दुनिया का अंजाम अपनी आँखों से देखने के मुंतज़िर थे, सो अब वो अंजाम उनके सामने आ गया। कौन सा अंजाम? वही जिसके ये मुंतज़िर थे। इसके सामने आ जाने के बाद एतराफ़ हक करने या दोबारा दुनिया में भेजे जाने की आरज़ू और किसी सिफारशी की तलाश, ये सब बेफ़ायदा होंगी। वो माबूद भी इनसे गुम हो जाएंगे जिनकी वो अल्लाह को छोड़कर इबादत करते थे, वो इनकी मदद कर सकेंगे ना सिफारिश और ना अजाब जहन्नम से छुड़ा ही सकेंगे। दर हकीकत तुम्हारा रब अल्लाह ही है जिसने आसमानों और ज़मीन को 6 दिनों में पैदा किया, फिर अपने तख्ते सल्तनत पर जलवा फरमा हुआ जो रात को दिन पर ढांक देता है और फिर दिन रात के पीछे दौड़ा चला आता है, जिसने सूरज और चाँद और तारे पैदा किए, सब उसी के फरमान के ताबे हैं। यहाँ दिन का लफ्ज़ इसी 24 घंटे के दिन का हम मानी है और या जिसे दुनिया के लोग दिन कहते हैं, या फिर ये लफ्ज़ दौर के मानी में इस्तेमाल हुआ है। यानी अल्लाह ताला अर्श पर बुलंद और मुस्तकर है, लेकिन किस तरह किस कैफियत के साथ हम इसे बयान नहीं कर सकते, ना किसी के साथ तशबीह दे सकते हैं, लेकिन दर हकीकत अल्लाह के अर्श पर जलवा फरमा होने की तफसीली कैफियत को हमारे लिए समझना मुमकिन नहीं है। ये मुतशाबहात में से है जिनके मानी मुतय्यन नहीं किए जा सकते। खबरदार रहो, उसी की खल्क है और उसी का अमर है, बड़ा बाबरकत है अल्लाह।
सारे जहानों का मालिक व परवरदिगार, यानी अल्लाह ने इस कायनात को पैदा किया और वो इसका फरमा रवा है। अपनी मखलूक को उसने दूसरों के हवाले नहीं कर दिया है, ना किसी मखलूक को यह हक दिया कि खुद मुख्तार होकर जो कुछ चाहे कर ले। और अल्लाह के नहायत बाबरकत होने का मतलब यह है कि इसकी खूबियों और भलाइयों की कोई हद नहीं है, बेहदो हिसाब खैरात उसकी ज़ात से फैल रही है। आगे अल्लाह फरमाते हैं, अपने रब को पुकारो गिड़गिड़ाते हुए और चुपके चुपके, यकीनन हद से गुजरने वालों को पसंद नहीं करता। और ज़मीन में फसाद बरपा ना करो जबकि इसकी इसलाह हो चुकी है, और अल्लाह ही को पुकारो खौफ के साथ और तमा के साथ, यकीनन अल्लाह की रहमत नेक किरदार लोगों से करीब है। इन आयात में चार चीज़ों की तलकीन की गई है। पहली ये कि अल्लाह ताला से आवाज़ारी और खुफिया तरीके से दुआ की जाए, जिस तरह के हदीस में भी आता है, लोगों अपने नफ्स के साथ नरमी करो, यानी आवाज़ पस्त रखो, तुम जिसको पुकार रहे हो बहरा है ना गायब, वो तुम्हारी दुआएं सुनने वाला और करीब है। दूसरा, इसमें अल्लाह ताला फरमा रहे हैं कि दुआ में ज़्यादती ना की जाए, यानी अपनी हैसियत और मरतबे से बढ़ कर दुआ ना की जाए। इसलाह के बाद फसाद ना फैलाया जाए, यानी अल्लाह की नाफरमानियाँ करके फसाद फैलाने में हिस्सा ना लिया जाए। इसके अजाब का डर भी दिल में हो, और चौथी बात क्या है कि इसके अजाब का डर भी दिल में हो और उसकी रहमत की उम्मीद भी। इस तरीके से दुआ करने वाले मोहसिनीन हैं, यकीनन अल्लाह की रहमत इनके करीब है। और वो अल्लाह ही है जो हवाओं को अपनी रहमत के आगे आगे खुशखबरी लिए हुए भेजता है, फिर जब वो पानी से लदे हुए बादल उठा लेती हैं तो इन्हें किसी मुर्दा ज़मीन की तरफ हरकत देता है, और वहाँ मीं बरसाकर उसी मरी ज़मीन में से तरह तरह के फल निकाल लाता है। देखो इस तरह हम मुर्दों को हालत मौत से निकालते हैं, शायद कि तुम इस मुशाहदे से सबक लो। जो ज़मीन अच्छी होती है वह अपने रब के हुक्म से खूब फल फूल लाती है, और जो ज़मीन ख़राब होती है इससे नाकिस पैदावार के सिवा कुछ नहीं निकलता। इसी तरह हम निशानियों को बार बार पेश करते हैं इन लोगों के लिए जो शुक्रगुजार होने वाले हैं। जिस तरह हम पानी के ज़रिए से मुर्दा ज़मीन में रोइदगी पैदा कर देते हैं और वो इनवाओ इकसाम के गले और फल पैदा करती है, इसी तरह के आमद वाले दिन तमाम इंसानों को जो मिट्टी में मिलकर मिट्टी हो चुके होंगे, हम दोबारा ज़िंदा कर देंगे और फिर इनका हिसाब लेंगे। हमने नूह अलैहिस्सलाम को उसकी कौम की तरफ भेजा, उसने कहा ऐ बरादरान कौम, अल्लाह की बंदगी करो, इसके सिवा तुम्हारा कोई खुदा नहीं है। हज़रत नूह अलैहिस्सलाम की कौम उस इलाके में रहती थी जिसे आज हम इराक के नाम से जानते हैं। मैं तुम्हारे हक़ में एक खौलनाक दिन के अजाब से डरता हूँ, इसकी कौम के सरदारों ने जवाब दिया, हमको तो ये नज़र आता है कि तुम सरी गुमराही में मुब्तला हो। नूह अलैहिस्सलाम ने कहा ऐ बरादरान कौम, मैं किसी गुमराही में नहीं पड़ा हूँ, बल्कि मैं रब्बल आलमीन का रसूल हूँ, तो मैं अपने रब के पैगामात पहुँचाता हूँ, तुम्हारा खैर ख्वाह हूँ, और मुझे अल्लाह की तरफ से वो कुछ मालूम है जो तुम्हें मालूम नहीं है। शिर्क इसी तरह इंसानी अकल को माफ़ कर देता है कि इंसान को हिदायत गुमराही और गुमराही हिदायत नज़र आती है। चुनाचे कौम नूह की भी यही कैफियत थी, उनको हज़रत नूह अलैहिस्सलाम जो अल्लाह की तौहीद की तरफ अपनी कौम को दावत दे रहे थे, नाउज़ु बिल्लाह गुमराह नज़र आते थे। था जो नाखूब बतदरीज वही खूब हुआ, कि ग़ुलामी में बदल जाता है कौमों का ज़मीर। नूह अलैहिस्सलाम ने कहा ऐ बरादरान कौम, मैं किसी गुमराही में नहीं पड़ा हूँ, बल्कि मैं रब्बुल आलमीन का रसूल हूँ, तो मैं अपने रब के पैगामात पहुँचाता हूँ, तुम्हारा खैर ख्वाह हूँ, और मुझे अल्लाह की तरफ से वो कुछ मालूम है जो तुम्हें मालूम नहीं है। क्या तुम्हें इस बात पर ताज्जुब हुआ कि तुम्हारे पास ख़ुद तुम्हारी अपनी कौम के एक आदमी के ज़रिए से तुम्हारे रब की याद दहानी आई ताकि तुम्हें ख़बरदार करे और तुम गलत रवि से बच जाओ और तुम पर रहम किया जाए, मगर उन्होंने इसको झुठला दिया। आखिरकार हमने और उसे और उसके साथियों को एक कश्ती में निजात दी और उन लोगों को डुबो दिया जिन्होंने हमारी आयात को झुठलाया था, यकीनन वो अंधे लोग थे। यहाँ पे जो अल्लाह ताला ने कौम नूह को के लिए फरमाया कि वो अंधे थे, अंधे लोग थे, तो इससे मुराद यह है कि हक को ना देखते थे, ना इसे अपनाने के लिए तैयार थे, क्योंकि ना उसे पहचानते थे और ना उसे अपनाते थे। अब यहाँ से काफ़ी आयात तक हज़रत नूह अलैहिस्सलाम की कौम का जिक्र से शुरू हुआ है मामला, अल्लाह का फरमान, और अब कौम आद, कौम समूद, कौम लूत, उनका मुस्तकिल मदीन वालों का, बहुत सारे अम्बिया कराम अलैहिस्सलाम का जिक्र अब यहाँ से शुरू हो रहा है।
और आद की तरफ हमने उनके भाई हूद को भेजा। उसने कहा, ऐ बरादरान कौम, अल्लाह की बंदगी करो, इसके सिवा तुम्हारा कोई खुदा नहीं है, फिर क्या तुम गलत रवि से परहेज़ ना करोगे? उसकी कौम के सरदारों ने, जो उसकी बात मानने से इनकार कर रहे थे, जवाब में कहा, हम तो तुम्हें बेअक्ली में मुबतला समझते हैं और हमें गुमान है कि तुम झूठे हो। उसने कहा, ऐ बरादरान कौम, मैं बेअक्ली में मुबतला नहीं हूँ, बल्कि मैं रब्बल आलमीन का रसूल हूँ, तुमको अपने रब के पैगाम पहुँचाता हूँ और तुम्हारा ऐसा खैरख्वाह हूँ जिस पर भरोसा किया जा सकता है। क्या तुम इस बात पर ताज्जुब हुआ कि तुम्हारे पास खुद तुम्हारी अपनी कौम का एक आदमी के ज़रिए से तुम्हारे रब की याद दहानी आई ताकि वो तुम्हें खबरदार करे? भूल ना जाओ कि तुम्हारे रब ने नूह अलैहिस्सलाम की कौम के बाद तुमको उसका जानशीन बनाया और तुम्हें खूब तनोमंद किया। बस अल्लाह की कुदरत के करिश्मों को याद रखो, उम्मीद है कि फला पाओगे। ये कौम आद यानी आदे उला है, जिनकी रिहाइश यमन के रेतले पहाड़ों में थी और अपनी कुव्वत और ताकत में बेमिसाल थे। उनकी तरफ हज़रत हूद अलैहिस्सलाम, जो इसी कौम के एक फ़र्द थे, नबी बनकर आए और उनकी कामकली ये थी कि वो कहते थे कि बुतों को छोड़कर जिनकी इबादत उनके आबाओ अजदाद किससे होती आ रही थी, अल्लाह वाहिद की इबादत की तरफ दावत दी जा रही है। इसी कौम के मुतल्लिक अल्लाह रब्बुल आलमीन ने सूरह फजर में भी फरमाया है कि इस जैसी कुव्वत वाली कौम पैदा नहीं की गई, यानी अपनी इसी कुव्वत के घुमंड में मुबतला होकर उन्होंने कहा कि हमसे ज़्यादा ताकतवर कौन है? अल्लाह ताला ने जवाब में फरमाया, जिसने इन्हें पैदा किया वो इनसे बहुत ज़्यादा कुव्वत वाला है। सूरह हामीम सजदा की ये आयत है। उन्होंने जवाब दिया, क्या तू हमारे पास इसलिए आया है कि हम अकेले अल्लाह की इबादत करें और उन्हें छोड़ दें जिनकी इबादत हमारे बाप दादा करते आए हैं? अच्छा तो ले आओ अजाब की ले आओ वो अजाब जिसकी तू हमें धमकी देता है अगर तू सच्चा है। उसने कहा, तुम्हारे रब की फिटकार तुम पर पड़ गई और उसका गज़ब टूट पड़ा, क्या तुम मुझसे उन नामों पर झगड़ते हो जो तुमने और तुम्हारे बाप दादा ने रख लिए हैं, जिनके लिए अल्लाह ने कोई सनद नाजिल नहीं की? अच्छा तो तुम भी इंतज़ार करो, मैं भी तुम्हारे साथ इंतज़ार करता हूँ। आखिरकार हमने अपनी मेहरबानी से हूद अलैहिस्सलाम और उनके साथियों को बचा लिया और उन लोगों की जड़ काट दी जो हमारी आयात को झुठला चुके थे और ईमान लाने वाले ना थे। जिस तरह कुरैश ने रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की दावत तौहीद के जवाब में कहा था कि अल्लाह अगर ये हक है तेरी तरफ से तो हम पर आसमान से पत्थरों की बारिश बरसा या कोई और दर्दनाक अजाब हम पर भेज दे, यानी शिर्क करते करते मुशरिक की अकल मारी जाती है। हालांकि अक्लमंदी का तकाजा ये था कि ये कहा जाता कि या अल्लाह अगर ये सच है और तेरी तरफ से है तो हमें इसे कबूल करने की तौफीक अता फरमा। बहरहाल कौम आद ने अपने पैगम्बर हज़रत हूद अलैहिस्सलाम से कह दिया कि अगर तू सच्चा है तो अपने रब से कह जिस अजाब से वो डराता है भेज दे। और समूद की तरफ हमने उनके भाई सवाल अलैहिस्सलाम को भेजा। उसने कहा, ऐ बरादरान कौम, अल्लाह की बंदगी करो, इसके सिवा तुम्हारा कोई खुदा नहीं है, तुम्हारे पास तुम्हारे रब की खुली दलील आ गई है, ये अल्लाह की ऊँटनी तुम्हारे लिए एक निशानी के तौर पर है, लिहाजा इसे छोड़ दो कि अल्लाह की ज़मीन में चलती फिरे, इसको किसी बुरे इरादे से हाथ ना लगाना वरना एक दर्दनाक अजाब तुम्हें आ लेगा। कौम समूद का मस्कन शुमाल मगरबी अरब का वो इलाका था जो आज भी अल हजर के नाम से मौसूम है। मौजूदा ज़माने में मदीना और तबूक के दरमियान एक मुकाम है जिसे मदायन सवाले कहते हैं। यही समूद का सदर मुकाम था और कदीम ज़माने में हजर कहलाता था। अब तक वहाँ समूद की कुछ इमारतें मौजूद हैं जिन्होंने पहाड़ खोद कर बनाई थी। कुरान पाक ने इस वाक़े की तफसीला जो बताइयों से मालूम होता है कि समूद वालों ने ख़ुद एक ऐसी निशानी का हज़रत सवाल अलैहिस्सलाम से मुतालबा किया था जो उनके मामूर में नल्ला यानी अल्लाह ताला की तरफ से मुकर्रर होने के पर खुली दलील हो, और इसी के जवाब में हज़रत सवाल अलैहिस्सलाम ने ऊँटनी को पेश किया था। याद करो वक्त जब अल्लाह ने कौम आद के बाद तुम्हें उसका जानशीन बनाया और तुमको ज़मीन में ये मंजिलत बख्शी कि आज तुम उसके हमवार मैदानों में आलीशान महल बनाते और उसके पहाड़ों को मकानात की शक्ल में तराशते हो, बस इसकी कुदरत के करिश्मों से गाफिल ना हो जाओ और ज़मीन में फसाद बरपा ना करो। उसकी कौम के सरदारों ने, जो बड़े बने हुए थे, कमज़ोर तबका के उन लोगों से जो ईमान ले आए थे कहा, क्या तुम वाकई जानते हो कि सवाल इस्लाम अपने रब का पैगम्बर है? उन्होंने जवाब दिया, बेशक जिस पैगाम के साथ वो भेजा गया उसे हम मानते हैं। उन बढ़ाई के दावेदारों ने कहा, जिस चीज़ को तुमने माना है हम उसके मुनकर हैं। इस कौम पर तेज़ हवा का अजाब आया जो 7 रातें और 8 दिन मुसलसल जारी रहा, जिसने हर चीज़ को तहस नहस करके रख दिया। और ये कौम आद के लोग, जिन्हें अपनी कुव्वत पर बड़ा नाज था, उनके लाशें
खजूर के तने कटे हुए तनों की तरह जमीन पर पड़े नजर आते थे। यानी जो दावत तौहीद वो लेकर आए हैं वो चूंकि फितरत की आवाज़ है, हम तो उस पर ईमान ले आए हैं। बाकी रही ये बात कि सवाल वाकई अल्लाह के रसूल हैं जो इनका सवाल था, इससे इन अहले ईमान ने तारुज ही नहीं किया, क्योंकि इनके रसूल में नल्ला होने को बहस के काबिल ही नहीं समझते थे। उनके नज़दीक उनकी रसालत एक हकीकत थी और सदाकत थी, जैसा कि फिल वाक़ थी, और इस मकूल जवाब के बावजूद वह अपने तकबर और इनकार पर अड़े रहे। फिर उन्होंने सूंटनी को मार डाला, पूरे अगरचे मारा एक शख्स ने था, जैसा कि सूरह कमर और सूरह शम्स में अरशाद हुआ है अल्लाह का, लेकिन चूंकि पूरी कौम इस मुजरिम की पुश्त पर थी, उसे सपोर्ट कर रही थी, और वो दरअसल इस जुर्म में कौम की मर्ज़ी का आरायकार था। यानी ज़रिया तो वो एक बंदा बना, लेकिन पूरी कौम की मर्ज़ी इसमें शामिल थी, ये गुनाह करने में, ये जुर्म करने में। इसलिए इल्ज़ाम पूरी कौम पर आयद किया गया। आखिरकार एक दहला देने वाली आफत ने इन्हें आ लिया और वह अपने घरों में उंधे पड़े के पड़े रह गए। और सॉलेह अलैहिस्सलाम ये कहता हुआ उनकी बस्तियों से निकल गया कि ऐ मेरी कौम, मैंने अपने रब का पैगाम तुझे पहुंचा दिया और मैंने तेरी बहुत खैर खाई की, मगर मैं क्या करूं कि तुझे अपने खैर खा पसंद ही नहीं है। यहाँ जलजले का जिक्र है और एक दूसरे मुकाम पर सैखा यानी चीख का जिक्र है, जिससे मालूम होता है कि दोनों किस्म के अजाब उन पर आए। ऊपर से सख्त चीख और नीचे से जलजला, इन दोनों अजाबों ने उन्हें तहस नहस करके रख दिया। और लूत अलैहिस्सलाम को हमने पैगंबर बनाकर भेजा। फिर याद करो जब उसने अपनी कौम से कहा, क्या तुम ऐसे बेहया हो गए हो कि वह फहश काम करते हो जो तुमसे पहले दुनिया में किसी ने नहीं किया? तुम औरतों को छोड़ के मर्दों से अपनी ख्वाहिश पूरी करते हो। हकीकत यह है कि तुम बिल्कुल ही हद से गुजर जाने वाले लोग हो। मगर इसकी कौम का जवाब इसके सिवा कुछ ना था कि निकालो इन लोगों को अपनी बस्तियों से, बड़े पाकबाज बनते हैं ये। आखिरकार हमने लूत अलैहिस्सलाम और उसके घर वालों को बजुज उसकी बीवी के जो पीछे रह जाने वालों में थी बचा कर निकाल लिया, और इस कौम पर बरसाई एक बारिश। फिर देखो कि इन मुजरिमों का क्या अंजाम हुआ। हज़रत लूत अलैहिस्सलाम हज़रत इब्राहिम अलैहिस्सलाम के भतीजे थे, और हज़रत इब्राहिम अलैहिस्सलाम पर ईमान लाने वालों में शामिल थे। फिर खुद इनको भी अल्लाह ताला ने एक इलाके में नबी बनाकर भेजा। ये इलाका उर्दन और बैतुल मुकद्दस के दरमियान था, जिसे सदूम कहा जाता है। ये ज़मीन सरसब्ज़ो शादाब थी, जहाँ हर तरह के गले और फलों की कसरत थी। इस कौम की खराबी यानी बहुत बड़ी खराबी जो कौम लूत में थी, वो ये कि मर्दों के साथ बदफेली करते थे, और इसकी कबाहत और इसका गुनाह होना और इसकी सख्त नापसंदीदगी का पता चलता है कि ये एक ऐसा गुनाह है जिसे दुनिया में सबसे पहले इसी कौम लूत ने किया। इस गुनाह का नाम ही लवातत पड़ गया। इसलिए मुनासिब समझा गया कि पहले कौम को इस जुर्म की ख़तरनाकी से आगाह किया जाए। अलावाज़ी हज़रत इब्राहिम अलैहिस्सलाम के ज़रिए दावत तौहीद भी यहाँ पहुँच चुकी थी। यानी मर्दों के पास तुम इस बेहयाई के काम के लिए महज शहवत रानी की गर्ज़ से आते हो, इसके अलावा तुम्हारी और कोई गर्ज़ ऐसी नहीं होती जो मुआफ़े के अकल हो, यानी जो अकल के मुताबिक हो। इस लिहाज से वो बिल्कुल जानवरों की तरह थे जो महज शहवत रानी के लिए एक दूसरे पर चढ़ते हैं। लेकिन अब इसी फितरत सहिया से इनहराफ़ और हदूद लाइस से तजावज़ को मगरब की महजब कौमों ने इख्तियार कर लिया है, तो ये इंसानों का बुनियादी हक करार दिया गया है, जिससे रोकने का किसी को हक हासिल नहीं है। चुनाचे अब वहाँ लवातत को कानूनी तहफ़ हासिल हो गया, और ये सिरे से जुर्म ही नहीं रहा। इन्ना लिल्लाहि व इन्ना इलैहि राजिऊन, अस्तग़फिरुल्लाह। और हज़रत लूत अलैहिस्सलाम को बस्ती से निकालने की वजह ये बताई कि उनकी पाकिजगी का इजहार या तो हकीकत के तौर पर, या उनका मजाक उड़ाने के लिए ये कहा गया कि ये लोग बहुत पाकिज़ा बनते हैं, अस्तग़फिरुल्लाह। और हज़रत लूत अलैहिस्सलाम की जो बीवी थी वो इन लोगों में बाकी रह गई जिन पर अल्लाह का अजाब आया, क्योंकि वो भी मुसलमान नहीं थी और उसकी हमदर्दियाँ भी मुजरमीन के साथ थीं, इसलिए अल्लाह ताला ने उनको भी हलाक होने वालों में शामिल कर दिया। ये ख़ास किस्म की बारिश जहाँ पर जिसका जिक्र फरमाया गया है, वो आम बारिश की तरह नहीं थी यानी जो पानी बरसता है, बल्कि ये पत्थरों की बारिश बरसाई गई उनके ऊपर उनके जुर्म के जवाब में।
और अल्लाह ताला फरमाते हैं कि हमने इस बस्ती को उलट कर नीचे ऊपर कर दिया। फिर मदयन वालों की तरफ हमने उनके भाई शुएब अलैहिस्सलाम को भेजा। उसने कहा, ऐ बरादराने कौम, अल्लाह की बंदगी करो, इसके सिवा तुम्हारा कोई खुदा नहीं है, तुम्हारे पास तुम्हारे रब की साफ रहनुमाई आ गई है, लिहाजा वजन और पैमाने पूरे करो, लोगों को उनकी चीज़ों में घाटा ना दो और ज़मीन में फसाद बर्पा ना करो, जबकि इसकी इसलाह हो चुकी है, इसमें तुम्हारी भलाई है अगर तुम वाकई मोमिन हो। और ज़िंदगी के हर रास्ते पर रहजन बनकर ना बैठ जाओ कि लोगों को खौफजदा करने और ईमान लाने वालों को अल्लाह के रास्ते से रोकने लगो और सीधी राह को टेढ़ा करने के दर पे हो जाओ। याद करो वो ज़माना जबकि तुम थोड़े थे, फिर अल्लाह ने तुम्हें बहुत कर दिया, और आँखें खोल कर देखो कि दुनिया में मुफसदों का क्या अंजाम हुआ है, यानी फसाद फैलाने वालों का क्या अंजाम हुआ है। अगर तुम में से एक ग्रोह उस तालीम पर जिसके साथ मैं भेजा गया हूँ ईमान लाता है और दूसरा ईमान नहीं लाता, तो सब्र के साथ देखते रहो यहाँ तक अल्लाह हमारे दरमियान फ़ैसला कर दे, और वही सबसे बेहतर फ़ैसला करने वाला है। कुछ मुफस्सरीन कहते हैं कि मदयन हज़रत इब्राहिम अलैहिस्सलाम के बेटे या पोते का नाम था, फिर इन्हीं की नस्ल पर मबनी कबीले का नाम भी मदयन, और जिस बस्ती में ये रिहाइश पजीर थे उसका नाम भी मदयन पड़ गया। यूँ इसका इतलाक कबीले और बस्ती दोनों पर होता है। दावत तौहीद के बाद इस कौम में जो नापतोल में कमी इनकी बहुत बड़ी ख़राबी थी, इसे मना फरमाया अल्लाह ताला ने, और पूरा पूरा नाप और तोल कर देने की तलकीन की। ये कोताही बहुत ख़तरनाक है जिससे इस कौम की अखलाकी पस्ती और गिरावट का पता चलता है जिसके अंदर ये हो। ये बदतरीन ख़यानत है कि पैसे पूरे लिए जाएँ और चीज़ कम दी जाए, इसीलिए सूरह मुतफ़िफ़ीन में ऐसे लोगों की हलाकत की खबर दी गई है। यहाँ जो अल्लाह ने फरमाया कि अल्लाह के रास्ते से रोकने के लिए टेढ़े रास्ते तलाश करते हैं, यानी हर दौर के नाफरमानों का महबूब मशगला रहा है, जिसके नमूने आज कल भी हमें नज़र आते हैं कि लोग रास्ते में बैठने के और भी कई मफहूम बयान किए गए हैं। मसलन लोगों को सताने के लिए बैठना, जैसे आम तौर पर ओबाज किस्म के लोगों का शेवा है, या हज़रत शुएब अलैहिस्सलाम की तरफ जाने वाले रास्तों में बैठना ताकि उनके पास जाने वालों को रोकें, और उनसे यानी वक्त के नबी से हज़रत शुएब अलैहिस्सलाम से उनकी कौम के लोगों को बदज़न करें जैसे कुरैश मक्का करते थे, या दीन के रास्तों पर बैठना और इस राह पर चलने वालों को रोकना। यूं लूट मार की गर्ज से नाकों पर बैठना ताकि आने जाने वालों का माल सल्ब कर लें। वमा अलैना इल्लल बलागुल मुबीन। सदकल्लाहुल अज़ीम। अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन। हमारा पारा नंबर 8 भी आज मुकम्मल हो गया। अल्लाह ताला हमारे लिए अपने पाक कलाम के मुताबिक ज़िंदगियां बसर करना आसान फरमा दें। आमीन सुम्मा आमीन। हमारी साथी इरम के मियां बीमार हैं बहुत, और दुआओं की ज़रूरत है। हम सब इंशाल्लाह उन्हें अपनी दुआओं में शामिल रखेंगे। तो हम आज दौरा कुरान के अहतमाम पे उनके लिए दुआ कर लेते हैं। या अल्लाह हमारी बहन इरम के मियां जो बीमार हैं रब्बुल आलमीन उनको शिफाए कामला आजला दे दे। या अल्लाह उनको बेहतरीन सेहत के साथ बेहतरीन रोज़गार भी अता फरमा दीजिए, और हमारे तमाम बीमारों को शिफाए कामला आजला अता फरमा दीजिए। आमीन सुम्मा आमीन।